going to take an example into consideration. For example, I have placed a book on first bench. I have placed a book at the first bench. Book is placed at first bench, and I am going to take the reading of the time. At time t is equal to 0 seconds, let us suppose we are going to measure the time in seconds. At time t is equal to 0 seconds, the position of the book is the first bench. At time t is equal to 1 second, the position of the book is again first bench. Time t is equal to 2 seconds, first bench. Time t is equal to 3 seconds, first bench. Means time is going to pass, but the position of the book is again first bench. Then the book is said to be at rest. Okay, if you are going to write down the definition of the rest from here, the position of the book is first bench, but the time is going to pass on. Means time change ho raha hai, but jo position of book hai, that is not going to change. So the book is said to be at rest. It means the rest, an object is said to be at rest if its position does not changes with the time. If the position of the object does not changes with the time, then the object is said to be at rest. रेस्ट पे कब कहेंगे हम ऑब्जेक्ट को, कि अगर ऑब्जेक्ट की पोजीशन टाइम के साथ नहीं चेंज हो रही, इन दैट केस ऑब्जेक्ट इज सेड टू बी एट रेस्ट. नाउ लेट अस सपोज आई एम अगेन टेकिंग एन एग्जांपल. यू आर गोइंग फ्रॉम संगरूर टू पटियाला बाय कार. आप बाय कार कहाँ जा रहे हो? फ्रॉम संगरूर टू पटियाला. नाउ लेट अस सपोज यू हैव स्टार्टेड एट 8 AM. एट 8 AM यू वर एट संगरूर. लेट अस सपोज एट 8:20 यू रीच्ड एट भवानीगढ़. यू हैव रीच्ड एट भवानीगढ़. Let us suppose at 8:50 you have reached at Chennai and so on. Okay, now the time is going to pass and your position is also going to change. आप 8 बजे कहाँ थे? आप संगरूर में थे. 8:20 पे आप कहाँ पहुँच गए? You have reached at Bhavanigarh and at 8:50 you have reached at Chennai. Means your position is going to change with the passage of the time, and then you will say that you are in motion. Motion का क्या मतलब है? कि अगर आपकी position time के साथ change हो रही है, तो आप उसको क्या बोल रहे हो? कि आप किस में हैं? Motion में हैं. अगर हम definition लिखें motion, an object is said to be in motion if its position changes continuously with the time. अगर time के साथ किसी भी object की position continuously change हो रही है, तो हम उसको क्या बोलते हैं? That is called the motion. Motion, an object is said to be in motion if its position changes continuously with time. Point of reference. In the last two cases, in the rest and motion, in case of the rest, we have taken an example of the book and we are going to note the position of the book with respect to first bench. हम first bench के with respect to book की position क्या कर रहे हैं? नोट कर रहे हैं. एंड इन द सेकेंड केस वी आर नोटिंग डाउन द पोजिशन ऑफ द कार
with the respect to Sangrur. These two fixed points, first bench and the Sangrur, is known as the point of reference. Means point of reference क्या होगा? Point of reference के आपके पास एक fixed point है, एक fixed point है जिसके with respect to हम किसी भी object की position note करते हैं. That point is known as the point of reference. इससे अच्छी example मैं आपको लेके बताती हूँ. If you are going to write down the address of any वन मीन्स सपोज करो आप अपने घर का एड्रेस लिख रहे हो, एड्रेस लिख रहे हो. लेट अस सपोज द एड्रेस ऑफ द समवन्स हाउस इज 708 गुरु नानक कॉलोनी नियर किड्जी स्कूल. इट मीन्स इफ समवन इज गोइंग टू दिस हाउस, फर्स्टली he will found the Kidji school, Sangrur. Kidji school is the well known location, ये सबसे known location है उसके house के पास. Means अगर Kidji school के पास हम पहुँच गए तो हम easily इस घर में पहुँच जाएंगे. तो Kidji school यहाँ पर क्या हुआ? It is the point of reference. तो point of reference क्या है? कोई भी fixed point है जिसके with respect to हम किसी another object की, किसी place की position हम क्या कर रहे हैं, define कर रहे हैं, that is known as the point of reference. Now another example, in the coordinate axis we have x axis, y axis, z axis, and this point of intersection of the three coordinate axis is termed as the O, जिसको हम नाम देते हैं, that is called the origin. इसको क्या नाम बोलते हैं हम? ओरिजन. इन ओरिजन वी आर गोइंग टू नोट डाउन द डिस्टेंस अलोंग द एक्स एक्सिस फ्रॉम दिस ओरिजन पॉइंट ओ, अलोंग द वाई एक्सिस फ्रॉम दिस ओरिजन पॉइंट ओ, अलोंग द जेड एक्सिस फ्रॉम द ओरिजन पॉइंट ओ. मीन्स एट पॉइंट ओ वी आर गोइंग टू टेक द वैल्यू ऑफ द एक्स वाई एंड जेड दैट इज जीरो. एज वी आर गोइंग टू ट्रेवल अलोंग द एक्स एक्सिस द डिस्टेंस इज गोइंग टू चेंज. वी आर गोइंग टू मेजर, लेट अस सपोज इट इज द 1 meter, 2 meter, 3 meter. तो हम यहाँ से पॉइंट ओ से ये डिस्टेंसेस क्या कर रहे हैं, हम मेज़र कर रहे हैं. तो पॉइंट ओ क्या हुआ यहाँ पे? तो पॉइंट इज नोन एज द ओरिजन. इसी ओरिजन को हम नाम देते हैं पॉइंट ऑफ रेफरेंस. दिस ओरिजन इज नोन एज द पॉइंट ऑफ रेफरेंस. अगर हम पॉइंट ऑफ रेफरेंस की डेफिनेशन दें, पॉइंट ऑफ रेफरेंस इट इज defined as fixed point with respect to which we are with respect to which the position of object or place is defined. वो fixed point with respect to which किसी भी object और place की position हम define कर रहे हैं उसको क्या हम नाम देते हैं, that is called a point of reference. Topic is rest and motion are relative. Rest and motion are relative. Rest and motion are relative. What is the meaning of this word? It means an object can be at rest and motion at same time. इसका क्या मतलब है कि कोई भी ऑब्जेक्ट एक ही टाइम पे रेस्ट में भी हो सकता है और वो मोशन में भी हो सकता है. एन ऑब्जेक्ट कैन बी एट रेस्ट एंड मोशन एट द सेम टाइम. ये कैसे पॉसिबल होगा? लेट अस बी गोइंग टू टेक एन एग्जाम्पल. लेट मैं वही मोशन वाली एग्जांपल कंटिन्यू कर रही हूँ जैसे हमने लिया था. यू आर गोइंग फ्रॉम संगरूर टू, यू आर गोइंग फ्रॉम संगरूर टू पटियाला, यू आर गोइंग फ्रॉम संगरूर टू पटियाला. नाउ जैसे हमने पीछे तीन स्टॉप प्लेसेस लिए थे, जैसे था पहले था आपके पास संगरूर, उसके बाद आप सपोज करो फर्स्ट प्लेस कोई भी नाम दे रही हूँ मैं इसको भवानीगढ़, एंड नेक्स्ट इज द चन्नू. लेट अस सपोज नाउ
विद रिस्पेक्ट टू संगरूर यू आर इन मोशन. संगरूर के विद रिस्पेक्ट टू जो आपकी पोजीशन है वो कंटिन्यूसली क्या कर रही है, वेरी कर रही है. सो विद रिस्पेक्ट टू संगरूर यू आर इन मोशन. ओके, बट अगर हम बात करें कि आप कार में जा रहे हैं, यू आर मूविंग इन द कार, और कार में क्या है आपके साथ, लेट अस सपोज यू आर ए बी सी एंड डी, ए इज योर पोजीशन. नाउ योर पोजीशन इज गोइंग चेंज, गोइंग टू चेंज विद रिस्पेक्ट टू संगरूर. सो विद रिस्पेक्ट टू संगरूर ए इज इन मोशन. ए क्या है, मोशन में. ए इज इन मोशन विद रिस्पेक्ट टू संगरूर, लेट अस सपोज एट 8:10 में ए 8:10 पे उसकी पोजीशन नोट कर रही हूँ. तो संगरूर के विद रिस्पेक्ट टू उसकी पोजीशन चेंज हो रही है. तो विद रिस्पेक्ट टू संगरूर द ए इज इन मोशन. बट अगर हम पॉइंट बी के विद रिस्पेक्ट टू ए की पोजीशन देखें, नाउ ए इज एट रेस्ट विद रिस्पेक्ट टू बी, मींस जो बी उसके साथ में बैठा हुआ है, बी के विद रिस्पेक्ट टू ए की पोजीशन क्या है, चेंज नहीं हो रही है. चेंज नहीं हो रही है तो उस वर्ड को हम क्या, उस स्टेट को हम क्या नाम देते हैं, दैट इज एट रेस्ट. मींस ए इज एट रेस्ट विद रिस्पेक्ट टू बी एंड विद रिस्पेक्ट टू संगरूर इट इज इन मोशन. ए इज इन मोशन विद रिस्पेक्ट टू संगरूर एंड ए इज एट रेस्ट विद रिस्पेक्ट टू बी, बट द टाइम ऑफ द कंसिडरेशन और द टाइम ऑफ द मेजरमेंट इज द सेम एट इज द 8:10 AM. इट मीन्स एन ऑब्जेक्ट कैन बी एट रेस्ट और इन मोशन एट सेम टाइम. एक ही टाइम पे एक ऑब्जेक्ट रेस्ट में भी हो सकता है और मोशन में भी. गुड मॉर्निंग एवरीवन. Today we are going to start the lecture 2 of the chapter motion for class 9th. In the previous lecture, we have discussed about the term rest and motion. Then we have defined the point of reference with respect to which we have defined the state of the particular object. Now next is the describing motion. Motion ko ab humne describe karna hai. Describing motion. मोशन को डिस्क्राइब करने से पहले हमको दो टर्म्स डिफाइन करनी है. वो होती है आपके पास स्केलर क्वांटिटीज एंड वेक्टर क्वांटिटीज. स्केलर क्वांटिटीज एंड वेक्टर क्वांटिटीज. स्केलर क्वांटिटीज, जब भी हम फिजिक्स पढ़ते हैं तो हम एक क्वांटिटी की बात करते हैं जिसको हम बोलते हैं फिजिकल क्वांटिटी. स्केलर एंड वेक्टर क्वांटिटी को डिफाइन करने से पहले हमें पता होना चाहिए क्या फिजिकल क्वांटिटी क्या है. फिजिकल क्वांटिटी, अ क्वांटिटी दैट कैन बी मेजर्ड, अ क्वांटिटी दैट कैन बी मेजर्ड इज कॉल्ड फिजिकल क्वांटिटी. क्या बोलते हैं हम उसको, फिजिकल क्वांटिटी. फिजिकल क्वांटिटी क्या हुई, जिस क्वांटिटी को हम कैलकुलेट कर सकते हैं, हम मेजर कर सकते हैं, दैट क्वांटिटी इज कॉल्ड फिजिकल क्वांटिटी. नाउ देयर आर द नंबर ऑफ द फिजिकल क्वांटिटीज इन द फिजिक्स. उनको हमने दो कैटेगरी में डिवाइड किया है. एक होते हैं स्केलर्स एंड सेकेंड वन आर द वैक्टर्स. स्केलर क्वांटिटीज एंड वेक्टर क्वांटिटीज, देर आर द टू क्वांटिटीज, स्केलर्स एंड द वेक्टर्स और द स्केलर क्वांटिटीज एंड वेक्टर क्वांटिटीज. स्केलर्स को डिफाइन, स्केलर और वेक्टर की डेफिनेशन लिखने से पहले मैं एक एग्जांपल दे रही हूँ आपको. लेट अस सपोज यू आर स्टैंडिंग इन योर प्लेग्राउंड और अ वन स्टूडेंट ए इज स्टैंडिंग इन प्लेग्राउंड and the student B is in classroom. जो student A है वो ground में है और student B क्या है, classroom में. student A has a ball. A के पास एक ball है. firstly A
throws a ball 2 meters away. A student A throws a ball 2 meters away. And we ask the student B to find the ball. When the student A throws the ball, the student B was in the classroom. Then I have called the student B to find out the ball. Will he able to find the ball easily? Means in this case, A ने ball को throw किया. Student A has thrown a ball, but हमने उसको ये बता दिया कि कितने distance पे उसने throw किया है. That is the 2 meters. Okay. Now student B जो उस ball को ढूंढने आ रहा है, student B is going to find the ball. Then उसको बहुत सारी मेहनत करनी पड़ेगी यहाँ पे. He has to do lot of work because he don't know the direction in which direction A throws the ball 2 meters away. ओके मींस हमने ये तो बता दिया कि जो स्टूडेंट ए है उसने कितने मीटर कितने डिस्टेंस पे बॉल को फेंका है. दैट इज़ द 2 meters. 2 meters दूरी पे 2 meters डिस्टेंस पे उसने बॉल को फेंक दिया है. बट द स्टूडेंट बी को ये नहीं पता कि उसने किस डायरेक्शन में फेंका है. इन विच डायरेक्शन द स्टूडेंट ए हैज़ थ्रोन द बॉल इट इज़ अननोन टू बी. बी को ये नहीं पता कि उसने कौन सी डायरेक्शन में बॉल को 2 meters डिस्टेंस पे फेंका है. मींस वी हैव ओनली द वैल्यू. इस वैल्यू को हम फिजिक्स में बोलते हैं मैग्नीट्यूड. इट इज़ कॉल्ड मैग्नीट्यूड. दिस वैल्यू इन फिजिक्स इज कॉल्ड मैग्नीट्यूड. अ स्टूडेंट ए थ्रोज अ बॉल 2 meters अवे बट इन विच डायरेक्शन वी डोंट नो. मीन्स दिस फिजिकल क्वांटिटी मीन्स इसको हम क्या नाम देते हैं डिस्टेंस. ये तो आपने अब तक वर्ड सुना ही हुआ है डिस्टेंस. जो डिस्टेंस है वो कितना है 2 meters है. बट विदाउट मैंशनिंग एनी डायरेक्शन. अभी हमने यहाँ पे कोई डायरेक्शन मेंशन नहीं किया कि किस डायरेक्शन में उसने 2 meters जो बॉल को थ्रो किया. तो दैट टाइप ऑफ द फिजिकल क्वांटिटी दैट हैज़ ओनली मैग्नीट्यूड दैट हैज़ ओनली न्यूमेरिकल वैल्यू दैट इज़ कॉल्ड अ स्केलर क्वांटिटी. तो ये यहाँ पे 2 meters क्या हुआ आपके पास इट इज़ द स्केलर. मीन्स हमने जस्ट उसकी न्यूमेरिकल वैल्यू मेंशन की है, हमने उसकी डायरेक्शन नहीं मेंशन की. दैट फिजिकल क्वांटिटी इज नोन एज द स्केलर क्वांटिटी. इफ आई वॉन्ट टू राइट डाउन द डेफिनेशन अ फिजिकल क्वांटिटी विच हैज़ ओनली मैग्नीट्यूड मैग्नीट्यूड एंड प्लस वन थिंग मोर दैट इज़ अ यूनिट. आपने सभी ने अब तक पढ़ लिया है कि यहाँ पे हम कोई भी फिजिकल क्वांटिटी को मेज़र करते हैं. जैसे आप लिखते हो डिस्टेंस मीटर्स में मेज़र करते हो, सेंटीमीटर्स में मेज़र करते हो, किलोमीटर्स में मेज़र करते हो. जो मेज़रमेंट का आपके पास स्केल होता है उसको हम क्या नाम देते हैं दैट इज़ कॉल्ड द यूनिट. तो किसी भी फिजिकल क्वांटिटी एक्स को हम कैसे लिखते हैं न्यूमेरिकल वैल्यू एन इंटू यूनिट. अगर हमने कोई फिजिकल क्वांटिटी ऐसे रिप्रेजेंट की है एक्स कैन बी एनी फिजिकल क्वांटिटी दैट कैन बी रिटन एज एन इंटू यूनिट नंबर उसकी वैल्यू एंड उसकी यूनिट. जहाँ पे जैसे मैंने यह लिखा था डिस्टेंस सपोज करो मैंने एक्स एक्सिस के अलोंग मैंने यहाँ पे कोई भी फिजिकल क्वांटिटी लिखी है एक्स इज इक्वल टू 2 meters. तो यहाँ पे एम क्या रिप्रेजेंट कर रहा है इट इज़ रिप्रेजेंटिंग द यूनिट एंड इट इज़ नोन एज द मीटर. यू कैन राइट इट एज द 2 centimeters 2 millimeters 2 kilometers अप टू सो ऑन. मीन्स अ फिजिकल क्वांटिटी दैट हैज़ ओनली मैग्नीट्यूड एंड यूनिट. वो फिजिकल क्वांटिटी जिसके पास मैग्नीट्यूड है और ओनली यूनिट है दैट फिजिकल क्वांटिटी इज नोन एज द स्केलर क्वांटिटी. नाउ आई एम गोइंग टू राइट डाउन द डेफिनेशन ऑफ द स्केलर क्वांटिटी. स्केलर क्वांटिटी क्या हुई आपके पास फिजिकल क्वांटिटी दैट हैव ओनली मैग्नीट्यूड जिसके पास ओनली न्यूमेरिकल वैल्यू है और डायरेक्शन नहीं है दैट क्वांटिटी इज कॉल्ड द स्केलर क्वांटिटी. फिजिकल क्वांटिटी दैट हैज ओनली मैग्नीट्यूड. मैग्नीट्यूड मींस न्यूमेरिकल वैल्यू प्लस यूनिट. जिसके पास ये दोनों वैल्यूज हैं न्यूमेरिकल है और यूनिट है उसको हम क्या बोलते हैं दैट इज कॉल्ड द स्केलर क्वांटिटी. क्लियर.
नाउ आई वॉन्ट टू आस्क द सम एग्जाम्पल्स ऑफ द स्केलर क्वान्टिटी. एग्जाम्पल्स क्या होगी इसकी स्केलर क्वान्टिटी. अगर आप मास नोट करते हो तो कभी आपने ये बोला कि इस गिवन बॉडी का मास जो 2 kg है टुवर्ड नॉर्थ 3 kg टुवर्ड साउथ मीन्स वी आर सेइंग दैट मास इज द 2 kg. तो मास क्या हुई आपके पास दैट इज द स्केलर क्वान्टिटी. क्लियर. और नेक्स्ट अगर मैं ये बात करूँ कि आपने वर्क डन किया यू आर डूइंग द वर्क तो आप ये तो नहीं बोलते कि मैंने इस डायरेक्शन में वर्क किया है. तो वर्क हैज़ ओनली मैग्नीट्यूड. द नेक्स्ट एग्जाम्पल ऑफ द स्केलर क्वान्टिटी इज द वर्क. नेक्स्ट अगर हम बात करें टाइम की तो हम ये बोलते हैं कि इतना टाइम हो गया इतना टाइम पास हो गया. हम ये तो नहीं बोलते कि टाइम इतना टाइम पास हुआ है इन दिस डायरेक्शन. हम डायरेक्शन मैंशन नहीं कर रहे. वी आर टॉकिंग ओनली अबाउट द टाइम. तो टाइम की वैल्यू की बात कर रहे हैं तो टाइम भी क्या हुई आपके पास दैट इज द स्केलर क्वान्टिटी. क्लियर. अभी हम इस एग्जाम्पल पे वापस आते हैं जहाँ पे मैंने एक आपको एग्जाम्पल दी थी कि स्टूडेंट ए है दैट इज़ इन द प्लेग्राउंड. स्टूडेंट ए कहाँ पे खड़ा है आपके पास दैट इज़ इन प्लेग्राउंड एंड द स्टूडेंट बी इज़ इन द क्लासरूम. ए के पास हमने एक बॉल दी हुई है. पहले उसने बोला था कि स्टूडेंट ए ने बी को बताया कि मैंने बॉल को 2 meter डिस्टेंस पे 2 meter दूरी पे मैंने उसको थ्रो किया है. ठीक है. एंड बी हैज़ टू फाइंड द बॉल. देन बी के पास कोई डायरेक्शन नहीं थी. बी क्या करेगा अपने हिसाब से अपने अनुमान से ही क्या जाएगा डिफरेंट डायरेक्शन में जाएगा जहाँ पे उसको 2 meter पे बॉल मिलेगी. ही विल फाइंड आउट दैट. नाउ अब मैं इस एग्जांपल को थोड़ा और कर रही हूँ कि अगर बॉल ए स्टूडेंट ने बॉल को थ्रो किया है 2 meter टुवर्ड्स द नॉर्थ. स्टूडेंट ए थ्रोज अ बॉल throws a ball 2 meter towards north. किस डायरेक्शन में फेंका उसने नॉर्थ में. और अभी मैं बी को बोलूँगी कि जाओ बेटा बॉल लेके आओ तो वो क्या बोलेगा कि उसको पता है कि 2 meter उसको नॉर्थ डायरेक्शन में ट्रेवल करना है. उसके पास जो गोल है वो क्लियर है. ही विल मूव 2 meter. ही विल ट्रेवल और ही विल कवर 2 meter towards the north एंड ही विल फाइंड द बॉल easily. Means in this case we have mentioned the direction with magnitude. अब हमने क्या किया है magnitude के साथ साथ हमने direction को भी mention कर दिया है. तो that type of the physical quantity जिसके पास magnitude भी होगा और direction भी है that is known as vector. हम इनको वेक्टर फिजिकल क्वांटिटीज़ भी बोलते हैं वेक्टर क्वांटिटीज़ भी बोलते हैं और ओनली वेक्टर्स भी बोलते हैं. ठीक है. तो अगर हम डेफिनेशन लिखना चाहें वेक्टर्स की तो वेक्टर्स की डेफिनेशन क्या होगी फिजिकल क्वांटिटीज़. फिजिकल क्वांटिटीज़ क्या है उनके पास द फिजिकल क्वांटिटीज़ विच हैव मैग्नीट्यूड. मैग्नीट्यूड मैंने आपको पहले बता दिया. मैग्नीट्यूड हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं न्यूमेरिकल वैल्यू प्लस यूनिट. विच हैव मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन दैट फिजिकल क्वांटिटी इज नोन एज द वेक्टर क्वांटिटी. क्लियर. अभी हमने वेक्टर क्वांटिटी की जो देनी है एग्जाम्पल देनी है. सपोज करो मैंने आपको बताया कि जैसे इस केस में हम एग्जाम्पल के केस में कर रहे हैं कि ही हैज़ थ्रोन द बॉल इन द नॉर्थ डायरेक्शन 2 meter अवे. तो ये क्या हुई आपके पास दिस इज द वेक्टर क्वांटिटी. मीन्स वी हैव मैंशनड द न्यूमेरिकल वैल्यू और द मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन. अब हमने मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी मैंशन कर दी है. तो दैट फिजिकल क्वांटिटी इज नोन एज द वेक्टर क्वांटिटी. आपके दिमाग में कोई एग्जाम्पल हो मैं एक बहुत इजीली एग्जांपल देती हूँ. अभी जो मैंने इस एग्जांपल की बात की है तो मैंने बोला था कि ए ने जो ए स्टूडेंट है उसने बॉल को टुवर्ड्स अ नॉर्थ डायरेक्शन थ्रो किया है. तो बॉल को थ्रो करने के लिए वी आर और वेल नोन अबाउट द न्यूटन्स लॉस ऑफ मोशन कि किसी भी ऑब्जेक्ट को मूव करने के लिए हमें क्या लगाना पड़ता है फोर्स. वी हैव टू अप्लाई सम फोर्स टू मूव द ऑब्जेक्ट फ्रॉम वन प्लेस टू द अनदर. मीन्स अगर आपके पास जो स्टूडेंट ए है वो बॉल को थ्रो कर रहा है फ्रॉम वन पर्टिकुलर पॉइंट इन द ग्राउंड टुवर्ड्स द नॉर्थ डायरेक्शन. अगर वो नॉर्थ की ओर उसको थ्रो कर रहा है तो उसको क्या लगाएगा उसके ऊपर फोर्स लगाएगा. मींस उसने फोर्स लगाया
टूवर्ड्स नॉर्थ, तो फोर्स के साथ क्या आ गया आपके पास, डायरेक्शन मेंशन हो रही है, तो फोर्स क्या हुई यहाँ पे, दैट इज द वेक्टर क्वांटिटी। तो यहाँ पे मैं एग्जांपल लिख रही हूँ, दैट इज द फोर्स। ओके, देयर आर द नंबर ऑफ एनी, हम जितनी भी फिजिकल क्वांटिटीज की बात करेंगे फिजिक्स में, उनको हम कैटेगराइज करते हैं स्केलर एंड वेक्टर्स में, बट जैसे जैसे हम आगे सिलेबस कवर करेंगे तो हमारे पास और भी फिजिकल क्वांटिटीज आएंगी, जहाँ पे मैंने वही एग्जांपल्स लिखी हैं जो आप लोगों को विल नोन है। क्लियर? तो मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ, स्केलर्स क्वांटिटीज़ क्या होती हैं, वो क्वांटिटीज़ हैं जिसके पास ओनली मैग्नीट्यूड होगा, न्यूमेरिकल वैल्यू प्लस यूनिट, दोज फिजिकल क्वांटिटीज आर नोन एज स्केलर्स। एंड वेक्टर्स क्या होंगी, वेक्टर्स आर दोज फिजिकल क्वांटिटीज दैट दोज हैज़ द मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन, जिसके साथ हमने मेजरमेंट के साथ साथ हमने डायरेक्शन को भी मैंशन किया हुआ है, दोज फिजिकल क्वांटिटीज आर नोन एज वेक्टर्स। क्लियर? नाउ नेक्स्ट कम टू द, अब हमने मोशन को डिस्क्राइब करना है। मोशन को डिस्क्राइब करने के लिए सबसे पहले तो हमारे पास क्या होता है, एक पॉइंट होता है, जो मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था कि एक पॉइंट होता है जिसके विद रिस्पेक्ट टू हम मोशन को डिफाइन करते हैं, तो उसको हम बोलते हैं दैट इज द रेफरेंस पॉइंट, रेफरेंस पॉइंट और द पॉइंट ऑफ रेफरेंस। क्लियर? और जिसको हम वर्ड देते हैं ओरिजिन, कई बार हम वर्ड यूज बोल देते हैं। ओके तो रेफरेंस पॉइंट के बाद हमने कुछ फिजिकल क्वांटिटीज डिफाइन करनी है जो हमें रिक्वायर्ड होती है टू डिस्क्राइब द पर्टिकुलर मोशन। क्लियर? सबसे पहले है आपके पास डिस्टेंस, वी आर टॉकिंग अबाउट द डिस्टेंस। डिस्टेंस ये कोई न्यू टर्म नहीं है, ये सबको वेल नोन है। तो मैं आपको बोल रही हूँ, लेट अस सपोज दिस इज द पॉइंट ए। क्लियर? ए क्या है आपके पास, दिस इज द हाउस ऑफ, कोई भी हम एग्जांपल ले लेते हैं, लेट इज प्रिया, यू कैन टेक एनी, यू कैन कंसीडर योरसेल्फ आल्सो। ये जो ए पॉइंट है ये प्रिया का हाउस रिप्रेजेंट कर रहा है। क्लियर? दिस इज द पॉइंट बी एंड दिस इज द पॉइंट एस, एस मीन्स स्कूल है। जो बी है, लेट अस सपोज वी आर टॉकिंग एनी, टेक एनी एग्जांपल मोर, लेट अस सपोज यहाँ पे मैं ले लेती हूँ पवन। जो प्रिया एंड पवन, दीज आर द, दोज आर द फास्ट फ्रेंड्स, ये दोनों एक दूसरे के फास्ट फ्रेंड्स हैं, एंड दिस इज द पोजीशन ऑफ द स्कूल। ये दोनों पवन एंड प्रिया स्कूल ए में पढ़ रहे हैं। क्लियर? नाउ जो प्रिया है वो अपनी कन्वीनियंस पे सपोज करो जा रही है, ही इज गोइंग टू पिक हिज फ्रेंड पवन देन टू स्कूल। मीन्स प्रिया विल फर्स्टली मूव ए टू बी, मतलब अपने हाउस से लेके, अपने घर से लेके पहले वो पवन के घर पे जाएगी, उसको वहाँ से पिक करेगी, पिक करने के बाद दे विल मूव टुगेदर टू द स्कूल। क्या गए, दोनों कहाँ पहुँच गए आपके पास, स्कूल के पास पहुँचे। नाउ जो अगर हम पाथ की बात करें, पाथ जो प्रिया ने पाथ कवर किया है, दैट इज फ्रॉम ए टू बी एंड देन बी टू एस, एस मीन्स, और सी ले लेती हूँ मैं, सी इज द पोजीशन ऑफ द स्कूल। नाउ प्रिया हैज़ कवर्ड द टोटल पाथ फ्रॉम ए टू बी प्लस फ्रॉम बी टू सी। क्लियर? एंड दिस इज कॉल्ड द डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय द प्रिया फ्रॉम हिज हाउस टू, फ्रॉम हर हाउस टू हर स्कूल। क्लियर? तो जो डिस्टेंस की बात कर रहे हैं हम, तो हमने क्या मेजर किया है यहाँ पे, दैट इज द एक्चुअल लेंथ। लेट अस सपोज फ्रॉम ए टू बी द डिस्टेंस इज, सॉरी, लेंथ इज द एल वन एंड फ्रॉम बी टू सी द लेंथ इज द एल टू। तो डिस्टेंस आपके पास क्या है यहाँ पे, द डिस्टेंस विल बी इक्वल टू एल वन प्लस एल टू। क्लियर? मीन्स डिस्टेंस क्या होता है आपके पास, जो एक्चुअल लेंथ ऑफ पाथ कवर्ड होती है, टोटल पाथ लेंथ जो किसी भी ऑब्जेक्ट ने, किसी भी बॉडी ने कवर की है बिटवीन इट्स इनिशियल एंड फाइनल पोजीशन। यहाँ पे मैं एक वर्ड यूज़ कर रही हूँ, इनिशियल एंड फाइनल। इनिशियल क्या था, प्रिया का हाउस, एंड फाइनल कहाँ पे, उनकी डेस्टिनेशन, दैट इज़ द स्कूल। क्लियर? तो प्रिया ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, दैट इज़ द L1 प्लस L2। अगर हम डेफिनेशन लिखेंगे डिस्टेंस की, तो क्या आ गई वो, डिस्टेंस इज द
एक्चुअल, द एक्चुअल पाथ कवर्ड बाई अ मूविंग बॉडी, क्योंकि जो मूव होगा वही पाथ कवर करेगा ना, मूविंग बॉडी बिटवीन इट्स अनिशियल एंड फाइनल पोजिशन, अनिशियल एंड फाइनल पोजिशन, द डिस्टेंस क्या है, द एक्चुअल पाथ कवर्ड बाय द बॉडी मूविंग बॉडी बिटवीन इट्स अनिशियल एंड फाइनल पोजिशन इज कॉल्ड द डिस्टेंस, इज कॉल्ड डिस्टेंस ट्रेवल्ड और द कवर्ड बाय द बॉडी, ट्रेवल्ड और कवर्ड भी बोल सकते हो, कवर्ड बाय बॉडी, क्लियर। तो डिस्टेंस की डेफिनेशन क्या हुई, जो उसने एक्चुअल पाथ लेंथ कवर की है फ्रॉम इट्स इनिशियल पोजीशन टू द फाइनल पोजीशन, दैट इज कॉल्ड अ डिस्टेंस। अभी मैंने ये नहीं बताया कि वो किस डायरेक्शन में जा रहा है, इन विच डायरेक्शन इट इज़ गोइंग, मीन्स मैंने जस्ट ये लिखा है कि द डिस्टेंस इज द एल वन प्लस एल टू, लेट अस सपोज इट इज फ्रॉम हेयर ए टू बी द लेंथ इज द 2 किलोमीटर एंड बी टू सी लेट अस सपोज इट इज द 3 किलोमीटर, क्लियर। तो जो टोटल पाथ लेंथ कितनी कवर होगी आपके पास, दैट इज द 2 किलोमीटर प्लस 3 किलोमीटर, दैट इज इक्वल टू 5 किलोमीटर, मीन्स आई हैव मेंशन द न्यूमेरिकल वैल्यू प्लस यूनिट, मीन्स मैंने जस्ट क्या दिया हुआ है यहाँ पे, मैग्नीट्यूड दिया है। तो मैंने पीछे बात की थी दो क्वांटिटीज की, स्केलर्स एंड वेक्टर्स, तो अभी हम सबको पता है कि जिसके पास ओनली मैग्नीट्यूड होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, दैट इज कॉल्ड, उसको हम क्या बोल रहे हैं, दैट इज कॉल्ड द स्केलर क्वांटिटी। तो डिस्टेंस क्या हुआ, इट इज द स्केलर क्वांटिटी, डिस्टेंस इज स्केलर क्वांटिटी, ठीक है। न्यू एग्जांपल आपके पास आ गई स्केलर क्वांटिटी की, दैट इज द डिस्टेंस। नाउ अभी मैंने देखना है कि प्रिया के घर से सबसे शॉर्टेस्ट स्ट्रेट लाइन डिस्टेंस कितना आ रहा है, द शॉर्टेस्ट, सबसे कम से कम, यहाँ तो जो फर्स्ट एग्जांपल फर्स्ट केस हमने लिया था तो वहाँ पे क्या था, प्रिया पहले क्या जाएगी, पवन के घर जाएगी, फिर अपने स्कूल में जाएगी, तो मीन्स ही हैज़ टू कवर द लार्ज पाथ, उसको ज़्यादा डिस्टेंस कवर करना पड़ रहा है। अगर बाई चांस सपोज करो प्रिया इज़ लेट, प्रिया अपने घर से क्या है, लेट है, स्कूल का टाइम जो है वो स्कूल की बेल होने में टाइम बहुत कम पड़ा है, वो पवन के घर नहीं जा सकती, तो वो क्या करेगी, पवन को कॉल करेगी कि पवन आप चले जाओ, मैं तो अपना सीधा डायरेक्टली अपने स्कूल में जाऊंगी बिकॉज आई एम टुडे आई एम लेट, ओके। तो अभी जब हम कहीं किसी भी अपनी डेस्टिनेशन पे जाते हैं तो हमने टाइम पे पहुंचना है, तो हम क्या कहते हैं, हम शॉर्टेस्ट पाथ को क्या करते हैं, ऑप्ट करते हैं कि जहाँ से हम जल्दी पहुँच सकें, क्लियर। तो अभी प्रिया क्या जाएगी, वो सबसे शॉर्टेस्ट पाथ ढूंढेगी फ्रॉम हिज हाउस टू द स्कूल, मतलब इनिशियल टू द फाइनल पोजीशन शी विल फाइंड द शॉर्टेस्ट पाथ, द शॉर्टेस्ट पाथ इज हेयर इज द, दैट इज द एसी एंड नथिंग, द एसी इज कॉल्ड द डिस्प्लेसमेंट, नेक्स्ट टर्म इज द डिस्प्लेसमेंट, जो अब हमने डिस्प्लेसमेंट निकालना है वो क्या है आपके पास, डिस्प्लेसमेंट हमने डिफाइन करनी है, नेक्स्ट टर्म दैट इज यूज टू डिस्क्राइब द मोशन, दैट इज द डिस्प्लेसमेंट, ओके। नाउ डिस्प्लेसमेंट, अभी हमने डिस्प्लेसमेंट पढ़ना है, तो शॉर्टेस्ट मैंने क्या बताया, सबसे स्मॉल डिस्टेंस बिटवीन इनिशियल एंड फाइनल पोजिशन इज कॉल्ड द डिस्प्लेसमेंट। एंड अभी मैंने ये देखो इसके ऊपर एक एरो लगाया कि फ्रॉम ए टू सी दिस इज द शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, और जहाँ पे मैं एरो लगाऊंगी वहाँ पे मैं रिप्रेजेंट करूँगी किसी भी वेक्टर क्वांटिटी को, मींस आई एम रिप्रेजेंटिंग द डायरेक्शन आल्सो, ओके। फर्स्टली वी आर गोइंग टू राइट डाउन द डेफिनेशन ऑफ द डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट क्या है आपके पास, द शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, द शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बिटवीन इनिशियल एंड फाइनल पोजिशन, बिटवीन इनिशियल एंड फाइनल पोजिशन ऑफ मूविंग बॉडी, ऑफ मूविंग बॉडी इज कॉल्ड, बॉडी इज कॉल्ड द डिस्टेंस, इज कॉल्ड द डिस सॉरी डिस्प्लेसमेंट
कवर्ड बॉडी, डिस्प्लेसमेंट कवर्ड बाय बॉडी, क्लियर मींस। एंड इसकी डायरेक्शन क्या होगी, मैं यहाँ पे लिख रही हूँ एंड डायरेक्टेड फ्रॉम इनिशियल टू फाइनल पोजीशन, मीन्स अभी हमने जो शॉर्टेस्ट पाथ मेंशन किया था उसके साथ हमने डायरेक्शन भी मेंशन की है कि डायरेक्शन क्या होगी फ्रॉम इनिशियल टू फाइनल पोजीशन। अभी आपके पास जो डिस्टेंस मीन्स पाथ लेंथ के साथ साथ शॉर्टेस्ट डिस्टेंस के साथ साथ हमारे पास साथ में क्या आ रहा है, कंसेप्ट ऑफ डायरेक्शन। अगर इसमें डायरेक्शन आ गई तो इसको क्या बोलते हैं हम, जो फिजिकल क्वांटिटी है जिसके साथ हम वैल्यू मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन मेंशन करते हैं तो उसको क्या हम नाम देते हैं, वेक्टर क्वांटिटी। सो डिस्प्लेसमेंट के आपके पास डिस्प्लेसमेंट इज वेक्टर, डिस्प्लेसमेंट इज द वेक्टर क्वांटिटी, ओके। अभी हम देखते हैं कि जो डिस्प्लेसमेंट इज द वेक्टर क्वांटिटी जो है, नेक्स्ट इज डिस्प्लेसमेंट वेक्टर क्वांटिटी हमने रिप्रेजेंट कर दी है। अभी ये देखो मैं एग्जांपल लिख रही हूँ यहाँ पे, जैसे मैंने पहले हमने पीछे एग्जांपल लिया था वो ये कि मैंने बोला था 2 मीटर, जब हमने स्केलर्स और वेक्टर्स को डिफाइन किया था मैंने बोला था फर्स्ट केस में था ओनली 2 मीटर एंड सेकेंड केस में मैंने लिखा था 2 मीटर टुवर्ड्स नॉर्थ। तो मींस जो हमने सेकेंड केस में मेंशन किया था दैट वाज द डिस्प्लेसमेंट एंड जो फर्स्ट केस में हम रिप्रेजेंट कर रहे थे दैट इज द डिस्टेंस। नेक्स्ट आ जाओ यूनिट्स ऑफ मेजरमेंट, यूनिट्स ऑफ मेजरमेंट, जैसे हम कोई भी मेजरमेंट करते हैं फिजिक्स में, कोई भी फिजिकल क्वांटिटी हम मेजर करते हैं तो उसकी हम एक यूनिट देते हैं कि उस यूनिट को हम किस सिस्टम में मेजर करेंगे। तो जो एसआई यूनिट्स होती हैं, एसआई यूनिट इज मीटर, बोथ डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट की जो यूनिट ऑफ मेजरमेंट्स होती हैं वो सेम ही होती हैं। जैसे हम एसआई यूनिट में डिस्टेंस मीटर इज द यूनिट, एसआई सिस्टम में क्या है जो फुल फॉर्म में लिख देती हूँ मैं, एसआई यूनिट इज द मीटर, मीटर इज द यूनिट, मीटर इज द यूनिट ऑफ डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट। अगर आपको कोई भी पूछ रहा है कि ऐसा यूनिट डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट की क्या है तो दैट इज़ द मीटर। और हम इसके अलावा और भी प्रैक्टिकल यूनिट्स लेते हैं, जैसे आपको वेल नोन है किलोमीटर, सेंटीमीटर, माइल्स और मिलीमीटर एटसेट्रा, दीज आर द सम अदर जो आपके पास यूनिट्स ऑफ मेजरमेंट्स हैं जो आपके स्टैंडर्ड होती हैं दैट इज़ द मीटर। ऐसा ही सिस्टम में हम कौन सी यूनिट लेते हैं दैट इज़ द मीटर। अभी मेरे पास एक क्वेश्चन है कि जो डिस्प्लेसमेंट है वो क्या पाथ पे डिपेंड कर रहा है, मेरे को अब ये बताओ कि जो डिस्प्लेसमेंट है इट डिपेंड्स ऑन द पाथ। नो, हमने इस केस में देखा कि इट डिपेंड्स ओनली ऑन द इनिशियल एंड फाइनल पोजीशंस, जो कि आपके पास किसके ऊपर डिपेंड करेगा, इट डिपेंड्स ओनली ऑन द इनिशियल एंड फाइनल पोजीशंस। जो अभी देखो आपके पास, मैं एक और एग्जांपल ले रही हूँ, डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट को अभी मैं कुछ पॉइंट से डिस्टिंग्विश कर रही हूँ। जैसे फर्स्ट पॉइंट के तो क्या था हमारे पास कि जो डिस्टेंस है दैट इज़ द एक्चुअल पाथ कवर्ड बाय द ऑब्जेक्ट फ्रॉम इनिशियल टू द फाइनल पोजीशन एंड डिस्प्लेसमेंट इज द शॉर्टेस्ट डिस्टेंस और द शॉर्टेस्ट पाथ बिटवीन इट्स इनिशियल एंड फाइनल पोजीशन डायरेक्टेड फ्रॉम इनिशियल टू द फाइनल, मीन्स वी हैव मैंशन द डायरेक्शन। सो इन दिस केस जो दिस इज़ द फर्स्ट पॉइंट ऑफ डिफरेंस। नाउ नेक्स्ट इज डिस्टिंग्विशिंग कर रहे हैं हम, तो सेकेंड पॉइंट क्या था, हमने ये मैंशन किया कि जो डिस्टेंस है दैट इज़ अ स्केलर क्वान्टिटी और जो डिस्प्लेसमेंट है दैट इज वैक्टर क्वान्टिटी, क्लियर। और कई बार बच्चे यहाँ पे लिख देते हैं कि द ऐसा यूनिट ऑफ द डिस्टेंस इज द मीटर, ऐसा यूनिट ऑफ डिस्प्लेसमेंट इज मीटर, दैट इज़ नॉट द डिफरेंस बिटवीन दीज टू, दैट इज़ अ सिमिलैरिटी, दोनों के जो ऐसा यूनिट्स हैं बोथ आर सेम। अभी मैंने एक एग्जांपल और ले रही हूँ डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट की। लेट अस सपोज एन ऑब्जेक्ट इज मूविंग अलोंग द स्ट्रेट लाइन, ऑब्जेक्ट के आपके पास स्ट्रेट लाइन पे जा रहा है,
नाउ मैंने आपको कल भी मेंशन किया था कि किसी भी मोशन को रिप्रेजेंट करने के लिए हमें एक पर्टिकुलर पॉइंट मेंशन करना होता है. दैट पॉइंट इज कॉल्ड द दैट उस पॉइंट को हम क्या बोलते हैं, दैट पॉइंट इज कॉल्ड पॉइंट ऑफ रेफरेंस. मीन्स अभी हम यहाँ पे एक पॉइंट ऑफ रेफरेंस मेंशन कर रहे हैं जिसको नाम दे रही हूँ मैं ओ पॉइंट. तो ओ पॉइंट से अभी ऑब्जेक्ट किधर को जा सकता है. लेट अस सपोज मैं बोल रही हूँ कि ऑब्जेक्ट इज मूविंग टुवर्ड्स द राइट हैंड साइड मीन्स अलोंग द पॉजिटिव एक्स एक्सिस. क्लियर. अलोंग द यहाँ पे मैं दो कंसेप्ट आपको क्लियर करूँगी. अलोंग पॉजिटिव एक्स एक्सिस एन ऑब्जेक्ट इज गोइंग टू मूव. ओके नाउ दिस इज द ओ पॉइंट इज द इनिशियल पोजिशन. लेट अस सपोज इट रीचेज एट पॉइंट बी. इट रीचेज एट पॉइंट बी. बी पे पहुंच गया वो. एंड सपोज करो द पॉइंट बी इज एट अ डिस्टेंस ऑफ 5 मीटर फ्रॉम द पॉइंट ओ. ओ पॉइंट से कितने डिस्टेंस पे है ये, दैट इज द 5 मीटर. ओके नाउ पॉजिटिव एक्स एक्सिस है तो हम यहाँ पे जो वैल्यू है वो कितनी लिखेंगे, प्लस 5 मीटर लिखेंगे. मीन्स मैंने जब प्लस मेंशन किया तो मैंने साथ में डायरेक्शन मेंशन कर रही हूँ कि जो मैं डिस्टेंस और द लेंथ पाथ लेंथ कवर कर रही हूँ दैट इज अलोंग द पॉजिटिव एक्स एक्सिस. ओके नाउ फर्स्टली ऑब्जेक्ट इज गोइंग टू मूव फ्रॉम पॉइंट ओ टू बी ऑफ पाथ लेंथ 5 मीटर. तो इन दिस केस जो डिस्टेंस कितना होगा, डिस्टेंस में तो हमने डायरेक्शन ही देखनी के पॉजिटिव एक्स एक्सिस पे के नेगेटिव पे, हमने जस्ट ये देखना है कि उसने पाथ लेंथ कितनी कवर की. तो मैं डिस्टेंस लिख रही हूँ दैट इज द 5 मीटर. क्लियर. अगर मैं यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट लिखूँ, इफ़ आई गोइंग टू राइट डाउन द डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट कितना आएगा आपके पास 5 मीटर. मैं यहाँ पे लिख रही हूँ अलोंग एक्स एक्सिस. मीन्स 5 मीटर वो कवर कर रहा है अलोंग पॉजिटिव एक्स एक्सिस. और मैं जहाँ पे इसको ऐसे भी लिख सकती हूँ, प्लस 5 मीटर. ठीक. नेक्स्ट इज अगर मैं ये इसी पॉइंट ओ से अभी मैं राइट हैंड साइड को मूव हो जाऊँ. लेट अस सपोज दिस इज द न्यू पॉइंट, मैं इसको नाम दे रही हूँ बी डैश. एंड मैं ये वाला जो पाथ लेंथ है अगेन आई एम गोइंग टू टेक द 5 मीटर. नाउ इन दिस केस व्हाट विल बी द डिस्टेंस, द डिस्टेंस इज इक्वल टू कितना हो गया आपके पास 5 मीटर. जस्ट मैंने क्या लेना है, पाथ लेंथ लेनी है. और डिस्प्लेसमेंट क्या होगा यहाँ पे, डिस्प्लेसमेंट क्या है आपके पास 5 मीटर एंड अलोंग नेगेटिव एक्स एक्सिस. जो आपके पास डिस्प्लेसमेंट है वो 5 मीटर है और किस डायरेक्शन में जा रहा है, अलोंग नेगेटिव एक्स एक्सिस. और मैं इसको ऐसे लिखूंगी माइनस फाइव मीटर भी लिख सकती हूँ. तो मीन्स आई एम गोइंग टू मैंशन द साइन. अगर मैंने साइंस मैंशन की है तो ये क्या आपके पास वैक्टर्स है. मीन्स मैंने दो सिचुएशंस लिए हैं जिसमें ये देखो डिस्टेंस दोनों केसेस में क्या आ रहा है, ऑलवेज पॉजिटिव है. डिस्टेंस दोनों केसेस में क्या है, पॉजिटिव है. बट जो डिस्प्लेसमेंट है वो एक केस में क्या आ रहा है, प्लस 5 आ रहा है, प्लस 5 मीटर आ रहा है. एंड सेकेंड केस में कितना आ रहा है आपके पास, माइनस 5 मीटर आ रहा है. तो मैंने यहाँ पे एक पॉइंट क्या कंक्लूड किया कि जो डिस्टेंस होगा वो आपके पास ऑलवेज क्या आएगी, एक पॉजिटिव वैल्यू आएगी. क्लियर. एंड जो डिस्प्लेसमेंट है इट कैन बी पॉजिटिव एज वेल एज नेगेटिव. क्लियर. अभी मैं इस एग्जाम्पल में एक और चेंज करने जा रही हूँ. लेट अस सपोज फर्स्टली तो हम बोल रहे थे कि ऑब्जेक्ट जब इट इज़ मूविंग फ्रॉम पॉइंट ओ टू बी और इट इज़ मूविंग फ्रॉम पॉइंट ओ टू बी डैश. अभी मैं बोल रही हूँ कि अगर मैं ले लूँ कि फर्स्टली पॉइंट जो ऑब्जेक्ट है बॉडी है दैट इज़ गोइंग फ्रॉम पॉइंट ओ टू बी, देन इट कम्स टू द बी. पहले यहाँ पे क्या है, ओ टू बी, देन इट कम बैक टू द पॉइंट ओ. थर्ड केस इज द, ये मैंने फर्स्ट केस लिया, ये मैंने सेकंड केस लिया. और मैंने थर्ड केस में लिख रही हूँ कि एक जो ऑब्जेक्ट है वो फर्स्टली ओ टू बी जा रहा है, देन इट कम्स फ्रॉम बी टू ओ. नाउ द ऑब्जेक्ट मूव्स फ्रॉम ओ टू बी एंड बी टू ओ, मतलब वापस किस पॉइंट पे आ गया, ओ पॉइंट पे. अगर मैं इसका केस में डिस्टेंस लिखूंगी तो कितना होगा, डिस्टेंस पहले ओ से बी तक कितना कवर किया उसने पाथ, दैट इज़ द 5 मीटर. अब वो बी से वो कितना आ रहा है, अगेन 5 मीटर. तो टोटल कितना हो गया आपके पास, 5 मीटर प्लस 5 मीटर, दैट इज़ द
10 मीटर. ओके, अगर मैं यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट की बात कर रही हूँ, इफ़ आई एम टॉकिंग अबाउट द डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट मीन्स आई हैव टू फाइंड द शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बिटवीन द इनिशियल एंड द फाइनल पोजीशन. अभी मैंने क्या करना है, जो इनिशियल एंड फाइनल पोजीशन के बीच में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस फाइंड करना है. ये देखो मैंने कहा क्या बोला है कि फर्स्टली द पॉइंट गोज फ्रॉम ओ, मैं दोबारा डायग्राम रीजनरेट कर रही हूँ, ओ टू बी एंड देन इट फ्रीक्वेंटली कम बी टू. मीन्स फर्स्टली जो पॉइंट है, जो बॉडी है दैट और द ऑब्जेक्ट है, वो आपके पास कहाँ जा रहा है, ओ टू बी जा रहा है और वापस बी टू. मीन्स इन दिस केस जो इनिशियल पोजीशन है वो भी क्या है, आपके पास ओ है एंड जो फाइनल पोजीशन भी क्या है, आपके पास ओ है. तो वट इज़ द डिफरेंस बिटवीन द इनिशियल एंड फाइनल पोजिशंस. इनिशियल एंड फाइनल पोजिशन के बीच में जो आपके पास क्या डिफरेंस आया, दैट इज ज़ीरो. तो उसी को हम क्या बोल रहे हैं, डिस्प्लेसमेंट. वी आर सेइंग द दिस इज द डिस्प्लेसमेंट. क्लियर, दिस इज कॉल्ड अ डिस्प्लेसमेंट. तो सेकंड जो पॉइंट ऑफ डिफरेंस क्या आपके पास निकल के आ रहा है कि जो डिस्टेंस की वैल्यू है तीनों केसेस में क्या आ रही है, पॉजिटिव आ रही है. बट जो डिस्प्लेसमेंट है एक केस में आपके पास आया पॉजिटिव, सेकंड केस में आपके पास है नेगेटिव एंड थर्ड केस में आपके पास कितना अपीयर हो रहा है, दैट इज़ द ज़ीरो. मीन्स हम अगर डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट को, तो नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास क्या होगा कि जो डिस्टेंस है, ये तो मैंने पहले बता दिया था, आपको रिपीट कर रही हूँ कि जो डिस्टेंस है दैट इज ऑलवेज पॉजिटिव, बट द डिस्प्लेसमेंट कैन बी पॉजिटिव और नेगेटिव. डिस्प्लेसमेंट आपके पास पॉजिटिव भी हो सकता है और आपके पास नेगेटिव भी हो सकता है. बट नेक्स्ट पॉइंट क्या, आपके पास डिस्टेंस तीनों केसेस में हमने कैलकुलेट किया है, दैट इज़ नॉन ज़ीरो. जो डिस्टेंस है वो आपके पास नॉन ज़ीरो है एंड पॉजिटिव है. बट द डिस्प्लेसमेंट एक केस में क्या आ रहा है, आपके पास ज़ीरो आ रहा है. उस वो किस केस में आ रहा है, जब इन दैट केस व्हेन द इनिशियल एंड फाइनल पोजीशन कोइंसाइड, जब इनिशियल एंड फाइनल पोजीशन एक दूसरे के साथ कोइंसाइड कर रहे हैं, इन दैट केस क्या होगा, आपके पास जो डिस्प्लेसमेंट होगा दैट विल बी ज़ीरो. मीन्स डिस्प्लेसमेंट कैन बी ज़ीरो बट द डिस्टेंस कैन नेवर बी ज़ीरो. जो डिस्टेंस है वो क्या होगा, आपके पास ज़ीरो नहीं होगा बट द डिस्प्लेसमेंट कैन बी ज़ीरो. क्लियर, दिस इज़ ऑल अबाउट द डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट. अगर हम रिकैप्चुलेट करें तो हमने क्या डिफाइन किया है, यहाँ पे दो फिजिकल क्वांटिटीज हमने डिफाइन करनी है, दोज आर रिक्वायर्ड टू डिस्क्राइब द मोशन. सबसे पहले था आपके पास, मैंने दो क्वांटिटीज़ आपको लिखी हैं, एक ये स्केलर होती हैं, एक आपके पास वेक्टर्स होती हैं. स्केलर क्वांटिटीज़ कौन सी होती हैं, जिनके पास ओनली मैग्नीट्यूड होता है. स्केलर क्वांटिटीज़ आर दोज क्वांटिटीज़ हैविंग ओनली मैग्नीट्यूड, नो डायरेक्शन. एंड वेक्टर क्वांटिटीज़ आर दोज क्वांटिटीज़ विच हैव द डायरेक्शन, सॉरी मैग्नीट्यूड एज वेल एज डायरेक्शन. नेक्स्ट वी हैव डिफाइंड द डिस्टेंस. डिस्टेंस क्या होता है, आपके पास टोटल पाथ जो उसने कवर किया है ऑब्जेक्ट ने और बॉडी ने फ्रॉम इट्स इनिशियल पोजिशन टू द फाइनल पोजिशन. And the it is the scalar quantity because it has only magnitude, no direction. Next is the displacement. Displacement के आपके पास that is the shortest distance between the initial and final position of the moving body and in particular direction. Direction क्या होगी उसकी, from initial to the final position. So displacement is the vector quantity. Clear? Next we have discussed about the units. Units क्या होती है, SI unit क्या होती है distance और displacement की, that is the meter. And other practical units जो आपके पास kilometer है, centimeters है, miles है, that is and the millimeter है. उसके बाद हमने पॉइंट से डिफ्रेंशिएट किया, एक मैंने ये बताया आपको, ये देखो कि जो डिस्टेंस है दैट इज ऑलवेज पॉजिटिव, डिस्प्लेसमेंट कैन बी पॉजिटिव, नेगेटिव और ज़ीरो. यहाँ पे एक पॉइंट मेरे दिमाग में और आ रहा है कि ये देखो, अगर हम बात करें कि जो डिस्टेंस है दैट इज ऑलवेज ग्रेटर देन, सॉरी ऑलवेज इक्वल टू डिस्प्लेसमेंट, नो, ओनली इन वन केस जो डिस्टेंस है वो डिस्प्लेसमेंट के इक्वल आएगा. वो किस केस में आएगा, व्हेन द बॉडीज और द ऑब्जेक्ट इज ट्रेवलिंग अलोंग द स्ट्रेट लाइन, स्ट्रेट लाइन के ऊपर जा रहा है विदाउट चेंज इन इट्स डायरेक्शन. उसकी डायरेक्शन चेंज नहीं हो रही, तो उसकी डायरेक्शन नहीं चेंज होगी एंड द ऑब्जेक्ट इज ट्रेवलिंग अलोंग द एक्सिक्सिक, स्ट्रेट लाइन के ऊपर मूव हो रहा है, उसकी डायरेक्शन नहीं चेंज हो रही. इन दैट केस जो होगा आपके पास डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट ओनली इक्वल होगा. क्लियर, द डिस्टेंस इज नॉट ऑलवेज इक्वल टू डिस्प्लेसमेंट. क्लियर बेटे, नाउ
In the next lecture, we will cover some numericals related to the distance and displacement. Firstly, you have to revise this. Thank you. Good morning, students. Today, we are going to start the next of the chapter motion. In the last lectures, we have done about the distance and displacement. Next topic is speed. Speed is defined as, distance traveled by body per unit time. अगर मैं मैथमेटिकली लिखूंगी, स्पीड इज इक्वल टू डिस्टेंस अपॉन टाइम इंटरवल. इसको कभी कभी हम एवरेज स्पीड भी, चलो स्पीड की फर्स्ट हम डेफिनेशन कर रहे हैं. स्पीड क्या है आपके पास? इट इज़ डिफाइंड एज द डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय बॉडी पर यूनिट टाइम. तो स्पीड इज इक्वल टू डिस्टेंस अपॉन टाइम ट्रेवल. बेसिकली स्पीड आपको क्या बताएगी कि हाउ फास्ट कोई भी ऑब्जेक्ट है वो कितना फास्ट चल रहा है, दैट इज स्पीड. फॉर एग्जाम्पल, यू आर गोइंग बाय स्कूटर. आप स्कूटर पे जा रहे हो तो वहाँ पे आपकी जो एक स्पीडोमीटर होता है, स्पीडोमीटर के ऊपर शो हो रहा था आपके पास 20 किलोमीटर पर आर, 30 किलोमीटर पर आर और अप टू सो ऑन. तो जहाँ पे भी नीडल होगी, दैट इज़ योर स्पीड. वो क्या डिफाइन कर रहा है कि आप कितना फास्टली मूव कर रहे हो. तो स्पीड क्या है? इट इज़ द फिजिकल क्वांटिटी दैट मेजर्स हाउ फास्टली अ बॉडी मूव्स. ओके, एंड इट्स डेफिनेशन इज, इट इज़ डिफाइंड एज द डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाई बॉडी पर यूनिट टाइम. तो स्पीड इज इक्वल टू डिस्टेंस अपॉन टाइम इंटरवल. अगर हम इसको सिंबल्स में लिखें, स्पीड का सिंबल हम क्या कंसीडर करेंगे, दैट इज़ वी. स्पीड इज इक्वल टू वी, वी से रिप्रेजेंट करते हैं. वी विल बी इक्वल टू डिस्टेंस, हम टी से ऐसे लिखते हैं, टाइम हम लिखते हैं टी से. तो वी विल बी इक्वल टू एस अपॉन टी. देन वट विल बी द एसआई यूनिट्स? ऐसा यूनिट क्या होगी? अब हम डिस्टेंस को टाइम के साथ डिवाइड करें. अब हमें पता है कि जो ऐसा यूनिट ऑफ द डिस्टेंस है दैट इज मीटर, एंड टाइम की क्या होती है? सेकंड होती है. तो स्पीड की क्या आ जाएगी आपके पास? मीटर पर सेकंड. एंड सीजीएस, सीजीएस में क्या होता है? डिस्टेंस इज मेजर्ड इन द सेंटीमीटर्स एंड टाइम इज मेजर्ड इन सेकेंड्स. तो स्पीड की जो यूनिट आएगी दैट विल बी सेंटीमीटर पर सेकेंड. ओके, और आपके पास कभी हम लॉन्गर यूनिट, जैसे मैं यहाँ पे वर्ड यूज़ कर रही थी दैट इज किलोमीटर पर आर. तो कभी कभी हम किलोमीटर पर आर यूनिट भी यूज़ करते हैं. तो मैं 1 किलोमीटर पर आर भी यूज़ कर सकती हूँ जब आप डिस्टेंस बहुत लॉन्ग ट्रेवल कर रहे होते हैं. तो अब मैं कन्वर्जन करना सिखा रही हूँ आपको, जब हमें न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स में हम यूज़ करेंगे. हमें 1 किलोमीटर अपॉन 1 आर को मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करना है. 1 किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं सबको पता है, दैट इज 1000 मीटर्स. एंड 1 आर में कितने सेकंड्स होते हैं? दैट इज 16 to 60 seconds. तो ये कितना आ गया आपके पास? 1000 upon 3600 meters per second. इसको सॉल्व कर लो, ये कितना रह जाएगा आपके पास? 5/18. ओके, तो आपके पास 1 किलोमीटर पर आर इज इक्वल टू 5/18 मीटर पर सेकेंड. ये सबने याद करना, अपने दिमाग में मेमोराइज कर लेना. ओके, तो 1 किलोमीटर पर आर इज इक्वल टू 5 मीटर पर सेकेंड. ये तो था स्पीड. अब स्पीड को हम 2 कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं. एक होती है आपके पास एवरेज स्पीड और एक होती है आपके पास इंस्टेंटेनियस. तो पहले मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ दैट इज एवरेज स्पीड. एवरेज स्पीड डिफाइन करने के लिए मैं एक बहुत ही इजी एग्जांपल लेती हूँ. लेट अस सपोज दिस इज योर हाउस. इसको मैं नाम दे रही हूँ ए, एंड दिस इज योर स्कूल. चलो इसको मैं बी दे देती हूँ. स्कूल का नाम मैंने बी रखा है एंड हाउस का नाम क्या रखा है? मैंने ए रखा है. लेट अस सपोज द हाउस स्कूल इज 15 किलोमीटर अवे फ्रॉम योर हाउस. ओके, एंड इन रूटीन यू आर गोइंग टू स्पेंड, लेट अस सपोज यू आर रीचिंग इन स्कूल, सपोज करो इन 30 मिनट्स. कितने मिनट्स में आप जा रहे हो? 30 मिनट्स में.
तो अगर यहाँ पे आप अपनी स्पीड निकालोगे, योर स्पीड विल बी इक्वल टू कितना डिस्टेंस कवर किया, 15 किलोमीटर। इसको मैं मीटर में कन्वर्ट कर लेती हूँ साथ में, 15 × 1000 मीटर अपॉन मिनट्स को मैं किस में कन्वर्ट कर लूँगी, सेकेंड्स में। तो ये कितनी आ जाएगी आपके पास, सॉल्व कर लो, 10 × 35 12। अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो जाएगा आपके पास 100/12 m/s, इफ आई एम नॉट रॉन्ग। तो मैंने एग्जांपल लिया कि आप अपने घर से स्कूल जा रहे हो और 30 मिनट्स में आप पहुंच रहे हो रूटीन में, तो आपकी जो स्पीड मैंने निकाली है टोटल स्पीड, दैट इज़ द 100/12 m/s, दिस इज नोन एज द एवरेज स्पीड। आप अपने घर से 100/12 m/s पे ऑल टाइम तो नहीं चल रहे, आपको कहीं ट्रैफिक ज़्यादा मिलेगा तो आपकी स्पीड कम हो जाएगी। सपोज करो आप रेड लाइट पे हो, तो रेड लाइट पे आप बिल्कुल क्या हो, स्टेशनरी हो, स्टेशनरी हो तो आपकी स्पीड क्या है, ज़ीरो है। तो हम इस जो स्पीड को हम क्या बोलते हैं, दैट इज़ एवरेज स्पीड। मीन्स एवरेज स्पीड आपके पास क्या होगी, एवरेज स्पीड इज इक्वल टू टोटल डिस्टेंस कवर्ड बाय बॉडी अपॉन टोटल टाइम, कि टोटल टाइम में जितना उसने डिस्टेंस कवर किया, अगर हम उसको डिवाइड कर देंगे, रेशियो ले लेंगे, तो जो फिजिकल क्वांटिटी आएगी हम उसको क्या नाम देते हैं, एवरेज स्पीड। तो एवरेज स्पीड क्या हुई, इट इज डिफाइंड एज द टोटल डिस्टेंस ट्रेवल डिवाइडेड बाय द टोटल टाइम इंटरवल, दिस इज द एवरेज स्पीड। अब एवरेज स्पीड के बाद मैं आपको क्वेश्चन हम डिफाइन करेंगे, दैट इज द इंस्टेंटेनियस का मतलब होता है, इंस्टेंटेनियस वर्ड का मीनिंग होता है एट पॉइंट भी बोल सकते हो, प्लेस भी बोल सकते हो, एट अ टाइम भी बोल सकते हो। इंस्टेंटेनियस वर्ड हम नेक्स्ट यूज़ करेंगे, हम वेलोसिटी के लिए भी यूज़ करेंगे, हम एक्सेलरेशन के लिए भी यूज़ करेंगे, तो पहले हमें इंस्टेंटेनियस वर्ड का मीनिंग पता होना चाहिए। इंस्टेंटेनियस मीन्स एट पर्टिकुलर पॉइंट, एट पर्टिकुलर टाइम और एट पर्टिकुलर प्लेस। लेट वी गो बैक टू अवर एग्जाम्पल, यू आर गोइंग फ्रॉम योर होम हाउस ए टू योर स्कूल बी इन 30 मिनट्स। लेट सपोज आई एम मैंशनिंग हेयर द पॉइंट सी, फर्स्टली वी हैव कैलकुलेटेड द स्पीड by dividing the total distance, that is the 15 kilometer divided by total time. Now I am going to asking you, what is your speed at point C? जब आप C point पे थे तो आपकी speed कितनी थी, that speed is known as instantaneous speed. That speed is known as instantaneous speed. Means speed एक particular distance पे, एक particular time पे, एक particular place पे, एक particular point पे जो ऑब्जेक्ट की स्पीड होगी, उस स्पीड को हम क्या नाम देते हैं, दैट इज कॉल्ड द इंस्टेंटेनियस स्पीड। ओके, तो इंस्टेंटेनियस स्पीड मैं कैसे निकालूंगी, इंस्टेंटेनियस स्पीड निकालने के लिए भी मेरे को डिस्टेंस होना चाहिए ना, तो मैं स्मॉल डिस्टेंस नोट करूंगी। मींस सपोज करो आप यहाँ अपने घर से 8 o'clock चल रहे हो, 8 AM आपने अपनी जर्नी शुरू की, तो आप पॉइंट सी पे 8:10 पे पहुँचे हो, तो मैं क्या कर सकती हूँ, 8:09 से लेके 8:10 तक का डिस्टेंस निकाल सकती हूँ। मैं सपोज कर रही हूँ कि 1 मिनट के अंदर आपकी कोई भी चेंज नहीं हो रही स्पीड, जितनी आपकी 8:09 पे थी उतनी 8:10 पे थी, तो मैं यहाँ पे के टाइम इंटरवल क्या लूँगी, बहुत छोटा लूँगी। मीन्स मैं स्मॉल टाइम इंटरवल में डिस्टेंस निकालूंगी, डिवाइडेड बाय दैट स्मॉल टाइम इंटरवल, ये आपका जो एक्सप्रेशन आएगा, दैट इज नोन एज द इंस्टेंटेनियस। कई बुक्स में आपको ऐसे भी लिखा मिलेगा, डेल्टा टी अप्रोचिंग टू ज़ीरो, यहाँ पे मैंने लिमिट ये लिखा है, मैंने एल टी का क्या मतलब होता है, लिमिट। लिमिट मींस हमने वैल्यू को लिमिटेड कर दिया, मींस हमने टाइम इंटरवल बहुत छोटा लेना, जैसे मैंने 1 मिनट की बात की थी, आप 1 सेकेंड ले सकते हो, 1 नैनो सेकेंड ले सकते हो, तो जितना टाइम छोटा लोगे उतनी आपकी वैल्यू क्या आएगी, एक्यूरेट आएगी। तो कहीं हम इसको ऐसे भी लिखते हैं, ds/dt, समटाइम्स इट इज़ ऑल्सो नोन एज ds/dt। ओके, दिस इज द इंस्टेंटेनियस स्पीड, हम इसको क्या नाम देते हैं, इंस्टेंटेनियस स्पीड। इंस्टेंटेनियस स्पीड आ गई आपके पास। नेक्स्ट हम स्पीड को मेजर किसके साथ करते हैं,
इंस्ट्रूमेंट दैट इज़ द स्पीडोमीटर. स्पीडोमीटर जो आपके स्कूटर पे होता है, कार में होता है, बसेस में होता है, उसका नाम देते हैं स्पीडर. स्पीडोमीटर इज़ एन इंस्ट्रूमेंट दैट इज़ यूज टू कैलकुलेट द स्पीड. तो थी आपके पास एवरेज स्पीड एंड इंस्टेंटेनियस स्पीड. अब नेक्स्ट इज द यूनिफॉर्म स्पीड. यूनिफॉर्म स्पीड, यूनिफॉर्म स्पीड का क्या मतलब होता है आपके पास? कॉन्स्टेंट. इफ़ द स्पीड ऑफ ऑब्जेक्ट इज कॉन्स्टेंट देन इट इज सेड टू बी मूव विद यूनिफॉर्म स्पीड. ओके, तो यूनिफॉर्म स्पीड क्या है आपके पास? कॉन्स्टेंट. अब हमने स्पीड का फॉर्मूला लिखा था डिस्टेंस अपॉन टाइम. अगर आपका न्यूमरेटर भी कांस्टेंट है और टाइम भी कांस्टेंट है तो स्पीड क्या रहेगी आपके पास? कांस्टेंट रहेगी. सपोज करो मैं एक एग्जांपल ले रही हूँ, जीरो से, जीरो से यहाँ पे मैं ले रही हूँ. चलो मैं टेबुलर फॉर्म में लिख देती हूँ इसको. यहाँ पे आएगा आपका डिस्प्लेसमेंट, यहाँ पे आएगा टाइम टी. सपोज किए 1 मीटर, 2 मीटर, 3, 4 अप टू सोन. यहाँ पे ले रही हूँ मैं सेकेंड्स का, 1 सेकेंड, 2 सेकेंड, 3 सेकेंड, 4 सेकेंड्स. मीन्स 0 से लेके 1st सेकेंड के बीच में उसने कितना डिस्टेंस कवर किया? दैट इज़ 1 मीटर. फिर देन 1 टू 2, 2 मीटर, मतलब मीन्स टोटल कितना हुआ? 1. 2 टू 3 अगेन 1 मीटर. 3 टू 4 अगेन 1 मीटर. इफ़ आई गोइंग टू कैलकुलेट द स्पीड, इसको मैं नाम दे रही हूँ v1, 1 मीटर पर सेकेंड. v2 फॉर द सेकेंड इंटरवल अगेन 1 मीटर पर सेकेंड. थर्ड इंटरवल, चलो मैं ऐसे लिख देती हूँ, थर्ड इंटरवल में कैसे आएगी? 3 मीटर माइनस 2 मीटर अपॉन 2 सेकेंड माइनस 1 सेकेंड. तो कितना रहेगा? 1 मीटर पर सेकेंड. v4 भी कितना आएगा आपके पास? 1 मीटर पर सेकेंड. तो जो आपकी स्पीड है दैट इज़ ऑलवेज कॉन्स्टेंट. अगर ऐसी कंडीशन मोशन में अराइज हो रही है तो हम उसको क्या नाम देते हैं? यूनिफॉर्म स्पीड. तो यूनिफॉर्म स्पीड कैसे हुई? अगर कोई भी ऑब्जेक्ट यूनिट टाइम में और द सेम टाइम इंटरवल में सेम डिस्टेंस कवर करेगा तो उसको हम क्या नाम देंगे? यूनिफॉर्म स्पीड. तो मैं अगर इसको डिफाइन करूँ यूनिफॉर्म स्पीड को, तो क्या बन जाएगी? द स्पीड ऑफ एन ऑब्जेक्ट इज सेड टू बी यूनिफॉर्म इफ इट कवर्स इक्वल डिस्टेंस इन इक्वल इंटरवल्स ऑफ टाइम. इफ इट कवर्स इक्वल डिस्टेंस इन इक्वल इंटरवल्स ऑफ टाइम. नेक्स्ट इज नॉन यूनिफॉर्म स्पीड. नॉन यूनिफॉर्म स्पीड. अब नॉन यूनिफॉर्म स्पीड में क्या होगा आपके पास? के जैसे मैंने यहाँ पे पीछे एग्जांपल कंसीडर किया हमने लास्ट, वहाँ में हमने टाइम कांस्टेंट रखा था और हमने डिस्टेंस ट्रेवल्ड भी कांस्टेंट लिया था. अब मैं यहाँ पे 2 केसेस लूँगी, डिस्टेंस, टाइम, और सेकंड टेबल में साथ में ही बना देती हूँ ST. इसको 2 नाम दे देते हैं, इसको 1st दे देते हैं. 1st केस में लेके चल रही हूँ मैं, टाइम कॉन्स्टेंट कर देती हूँ, 1 टू 3 4 अप टू सो ऑन. और यहाँ पे मैं ले रही हूँ 1 मीटर, फिर मैं यहाँ पे 3 मीटर ले लेती हूँ, यहाँ पे मैं 6 मीटर ले लेती हूँ, यहाँ पे मैं सपोज करो 12 मीटर ले लेती हूँ. अगर हम यहाँ से स्पीड निकालें, इफ वी आर गोइंग टू कैलकुलेट द स्पीड फ्रॉम द टेबल 1, देन द स्पीड विल बी इक्वल टू v1 फॉर द 1st इंटरवल, दैट विल बी इक्वल टू, अगर हम यहाँ 0 से शुरू कर रहे हैं, 0 से लेके, तो क्या आएगी आपके पास? 1 मीटर पर सेकेंड v1. v2 कितनी आ जाएगी आपके पास? 3 माइनस 1 मीटर, कितना डिस्टेंस कवर किया उसने? दैट इज़ द 2 मीटर. कितने टाइम में? 1 सेकेंड में, 2 मीटर पर सेकेंड. और नेक्स्ट इंटरवल में कितनी आएगी आपके? 6 माइनस 3, 3 मीटर पर सेकेंड. उसके बाद 12 माइनस 6, क्या आएगी आपके पास? 6 मीटर पर सेकेंड. मीन्स अब जो स्पीड है दैट इज़ गोइंग टू चेंज. स्पीड क्या हो रही है उसकी? चेंज हो रही है. तो इसको हम क्या बोलते हैं? नॉन यूनिफॉर्म. ओके, इस केस में हमने क्या किया था? अगर हम इस केस की डेफिनेशन लिखेंगे तो क्या लिखेंगे? कि द स्पीड इज सेड टू बी नॉन यूनिफॉर्म इफ एन ऑब्जेक्ट कवर्स अन इक्वल डिस्टेंस इन इक्वल इंटरवल्स ऑफ टाइम. अगर कोई भी ऑब्जेक्ट अन इक्वल डिस्टेंस कवर कर रहा है इन इक्वल इंटरवल्स ऑफ टाइम देन इट्स स्पीड इज सेड टू बी नॉन यूनिफॉर्म. सेकेंड केस में क्या ले सकती हूँ? अब मैं यहाँ पे जो डिस्टेंस है उसको मैं क्या ले लूँगी? यूनिफॉर्म ले लूँगी.
1 meter, 2 meter, 3 meter मीन्स हर एक टाइम इंटरवल में कितना वो 1 1 meter ही कवर कर रहा है. सपोज करो फर्स्ट कवर करने में उसने 1 second लगाया, नेक्स्ट 3 seconds, नेक्स्ट लेट अस सपोज 7 seconds लग गए, और उसके बाद आपके पास लेट अस सपोज आप 13 second ले लो. कोई भी एग्जांपल आप ले सकते हो. अगर मैं यहाँ से स्पीड निकालूंगी तो वी वन क्या आएगी, 1 meter per second, 1 meter per second. वी टू क्या आएगी आपके पास, 1/2 meter per second. यहाँ पे क्या आएगी, 1/4 meter per second. और यहाँ से क्या आएगी आपके पास, 1/6 meter per second. मीन्स नाउ द स्पीड इज गोइंग टू वेरी, स्पीड इज नॉन यूनिफॉर्म अगेन. मीन्स इफ एन ऑब्जेक्ट कवर्स इक्वल डिस्टेंस इन अनइक्वल इंटरवल्स ऑफ टाइम देन इट्स स्पीड विल बी ऑल्सो नॉन यूनिफॉर्म. तो नॉन यूनिफॉर्म दो केसेस अराइज हो रहे हैं. इन वन केस ऑब्जेक्ट इज गोइंग टू कवर इक्वल डिस्टेंस इन अनइक्वल इंटरवल्स ऑफ टाइम, एंड सेकेंड क्या है, एन ऑब्जेक्ट इज गोइंग टू कवर इक्वल डिस्टेंस इन अनइक्वल इंटरवल्स ऑफ टाइम. इन बोथ केसेस जो उसकी स्पीड होगी दैट विल बी नॉन यूनिफॉर्म. नेक्स्ट टॉपिक इज वेलोसिटी. अब मैंने वेलोसिटी इज जो फिजिकल मीनिंग है स्पीड और वेलोसिटी का दैट इज सेम. जो वेलोसिटी भी हमको क्या बताएगी कि जो ऑब्जेक्ट है वो कितना फास्टली मूव हो रहा है, और जो आपके पास वेलोसिटी है वो भी क्या बताएगी कि ऑब्जेक्ट कितना फास्टली मूव हो रहा है. बट द डिफरेंस इज कि जो स्पीड थी मैंने उसके साथ कोई डायरेक्शन नहीं मेंशन की. मैंने बोला कि दैट इज गोइंग टू मूव फास्टली. मैंने ये नहीं बोला कि वो फास्टली किस डायरेक्शन में जा रही है. क्लियर. जैसे मैंने एग्जांपल लिया था कि सपोज करो आप स्कूटर पे जा रहे हो, आप 20 km/h पे जा रहे हो, तो दैट इज़ योर स्पीड. इफ़ आई एम गोइंग टू मेंशन हियर नाउ दैट इफ यू आर गोइंग टू कवर और अपना स्कूटर ड्राइव कर रहे हो, दैट इज़ द 20 km/h टुवर्ड्स नॉर्थ, दैट विल बी वेलोसिटी. मीन्स अगर हमने फास्टनेस के साथ साथ उसकी डायरेक्शन भी मेंशन कर दी तो हम उसको क्या नाम देते हैं, वेलोसिटी. और वेलोसिटी की जो डेफिनेशन होती है दैट इज़ द इट इज़ द डिस्प्लेसमेंट, इट इज डिस्प्लेसमेंट पर यूनिट टाइम, पर यूनिट टाइम. जैसे हमने स्पीड में डिस्टेंस वर्ड यूज़ किया था, यहाँ पे हम डिस्प्लेसमेंट वर्ड यूज़ कर रहे हैं. और वेलोसिटी का जो फॉर्मूला आएगा, वेलोसिटी विल बी इक्वल टू, अगर मैं यहाँ पे लिखूँ, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम. मीन्स हमने यहाँ पे डायरेक्शन मेंशन कर दिए, अब हम डायरेक्शन के साथ उसकी फास्टनेस को कैलकुलेट कर रहे हैं. ओके, जो यूनिट्स रहेंगी वो सेम रहेंगी, मीटर पर सेकंड आ सकती है एसआई सिस्टम में, सीजीएस सिस्टम में सेंटीमीटर पर सेकंड होगी, और अब जो बड़े लेवल पे यूज़ करोगे दैट विल बी किलोमीटर पर आवर. उसके बाद हमने डिफाइन करना है एवरेज वेलोसिटी. एवरेज वेलोसिटी अगेन सेम, यहाँ पे हमने टोटल डिस्टेंस वर्ड यूज़ किया था, हम वहाँ पे टोटल डिस्प्लेसमेंट लिखेंगे. टोटल डिस्प्लेसमेंट अपॉन टोटल टाइम. ओके, और इंस्टेंटेनियस क्या आएगा आपके पास, इंस्टेंटेनियस सेम कि अगर हमने एक पर्टिकुलर पॉइंट पे बात कर रहे हो तो वो क्या होगा आपके पास, मैं यहाँ पे लिखूँगी ds/dt और लिमिट डेल्टा डी अप्रोचिंग टू जीरो ds/dt. यहाँ पे जो डेल्टा एस है दैट इज़ डिस्प्लेसमेंट. अगर हम स्पीड की बात करेंगे तो वहाँ पे हम डिस्टेंस कंसीडर करेंगे. ओके, उसके बाद हमने सेम डिफाइन करनी है यूनिफॉर्म वेलोसिटी, यूनिफॉर्म वेलोसिटी एंड नॉन यूनिफॉर्म वेलोसिटी. यूनिफॉर्म वेलोसिटी मीन्स कॉन्स्टेंट, जो कंडीशन रहेगी सेम रहेगी. वहाँ पे स्पीड के केस में हम क्या कंसीडर कर रहे थे, डिस्टेंस. यहाँ पे मैं वर्ड डिस्टेंस को किसके साथ रिप्लेस कर दूँगी, डिस्प्लेसमेंट के साथ. मीन्स इफ एन ऑब्जेक्ट कवर्स इक्वल डिस्प्लेसमेंट इन इक्वल इंटरवल्स ऑफ टाइम देन इट इज सेट टू मूव विद द यूनिफॉर्म वेलोसिटी. नॉन यूनिफॉर्म क्या होगी, अगर ऑब्जेक्ट इक्वल इंटरवल टाइम इंटरवल में नॉन इक्वल डिस्प्लेसमेंट कवर करे और वो इक्वल इंटरवल में इक्वल टाइम इंटरवल में नॉन इक्वल डिस्प्लेसमेंट कवर कर रहा है, और सेकंड क्या है, डिस्प्लेसमेंट कवर्ड इज इक्वल बट अ टाइम इंटरवल इज नॉट इक्वल, देन द वेलोसिटी इज सेट टू बी नॉन यूनिफॉर्म. ओके, तो जैसे हमने देखा कि इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी भी डिफाइन करती है. अब अगर स्पीड और
वेलोसिटी को कंपेयर करें, जो स्पीड है दैट इज़ अ स्केलर क्वांटिटी एंड वेलोसिटी इज़ द वेक्टर क्वांटिटी, और जो स्पीड है वो ऑलवेज पॉजिटिव होगी और जो वेलोसिटी है वो पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है और आपके पास जीरो भी हो सकती है, जैसे हमने डिस्कस किया था डिस्प्लेसमेंट, क्योंकि जो वेलोसिटी है दैट इज़ डिपेंडिंग अपॉन द डिस्प्लेसमेंट। अगर डिस्प्लेसमेंट जीरो हो गया तो वेलोसिटी भी जीरो होगी, अगर डिस्प्लेसमेंट पॉजिटिव होगा तो वेलोसिटी पॉजिटिव होगी, अगर डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव होगा तो वेलोसिटी भी क्या होगी आपके पास नेगेटिव होगी। ओके नेक्स्ट इज द, ये तो था आपके पास वेलोसिटी और स्पीड। नेक्स्ट इज द एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन, आप अपनी कार चलाते हो स्कूटर चलाते हो तो वहाँ पे एक पॉइंट होता है जिसको हम बोलते हैं एक्सेलरेटर। एक्सेलरेटर का क्या काम होता है कि वो आपकी जो व्हीकल है उसकी स्पीड को क्या करता है, इंक्रीज करता है। तो एक्सेलरेशन का क्या मतलब हुआ, दैट इज़ इंक्रीज इन द वेलोसिटी। हम यहाँ पे एक कॉमन वर्ड यूज़ करते हैं दैट इज़ अ चेंज इन वेलोसिटी, बट अगर हम थोड़ा थॉरली और पढ़ेंगे तो एक एक्सेलरेशन होता है एक डी एक्सेलरेशन होता है। अगर एक्सेलरेशन की बात होगी मीन्स देयर इज़ द इंक्रीमेंट इन वेलोसिटी विद द टाइम, अगर आप डी एक्सेलरेशन की बात कर रहे हो तो वेलोसिटी क्या टाइम के साथ डिक्रीज हो रही है। ओके तो एक्सेलरेशन का जो फॉर्मूला आएगा और डेफिनेशन आएगी, इट इज़ इक्वल टू द चेंज इन द वेलोसिटी ऑफ अ बॉडी पर यूनिट टाइम। इट इज चेंजिंग वेलोसिटी ऑफ बॉडी पर यूनिट टाइम, यूनिट टाइम में जो उसकी वेलोसिटी चेंज हो रही है उसको बोलते हैं एक्सेलरेशन। तो एक्सेलरेशन विल बी डेल्टा वी बाई डेल्टा टी। ओके अगर मैं सपोज कर लूँ वी इज द फाइनल वेलोसिटी, फाइनल वेलोसिटी, यू इज इनिशियल वेलोसिटी, देन एक्सेलरेशन विल बी वी माइनस यू अपॉन टी, कितने टाइम में चेंज हुई, दिस इज द एक्सेलरेशन। अब एक्सेलरेशन क्या होगा आपके पास, यूनिफॉर्म भी हो सकता है नॉन यूनिफॉर्म भी हो सकता है, मैं लिख रही हूँ यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन। यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन क्या होगा, अगर ए की वैल्यू क्या आपके पास कॉन्स्टेंट है, ए कॉन्स्टेंट कब होगा, अगर उसका न्यूमिरेटर और डिनोमिनेटर दोनों कांस्टेंट है, मींस इफ द वेलोसिटी ऑफ द ऑब्जेक्ट इज गोइंग टू चेंज इक्वली इन इक्वल इंटरवल्स ऑफ टाइम देन द एक्सेलरेशन इज सेड टू बी कांस्टेंट एंड द मोशन इज सेड टू बी यूनिफॉर्म मोशन। मोशन कौन सा होगा, यूनिफॉर्म मोशन। यूनिफॉर्म मोशन कब आएगा, इफ द एक्सेलरेशन इज कांस्टेंट। नेक्स्ट इज द नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन। नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन में क्या आएगा, ए इज वेरिएबल नॉन यूनिफॉर्म, और जो मोशन है कोई भी ऑब्जेक्ट है जो मोशन एग्जिबिट कर रहा है जिसकी एक्सेलरेशन वेरी कर रहा है उसको हम बोलते हैं नॉन यूनिफॉर्म मोशन। नॉन यूनिफॉर्म मोशन कौन सा मोशन हुआ, इन विच ए इज नॉट कॉन्स्टेंट और ए इज नॉट यूनिफॉर्म, देन द मोशन इज सेड टू बी नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड मोशन। ठीक है, यहाँ पे होगा आपके पास यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन भी आप इसको बोल सकते हो, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन, नॉन यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन, ऐसे भी लिख सकते हो आप नॉन यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन। ओके अगर आपके पास ए ज़ीरो हो गया मींस वी माइनस यू टी ज़ीरो वी इज इक्वल टू नो चेंज इन वेलोसिटी, तो मोशन कौन सा होगा आपके पास, यूनिफॉर्म मोशन। If A is positive, A पॉजिटिव हुआ आपके पास तो V माइनस यू बाई टी एक पॉजिटिव क्वान्टिटी आएगी और V माइनस यू इज़ ग्रेटर देन ज़ीरो भी लिख सकते हो, पॉजिटिव ग्रेटर देन ज़ीरो, V इज़ ग्रेटर देन यू, तो वहाँ पे क्या आएगा आपके पास एक्सेलरेटेड मोशन, एक्सेलरेटेड मोशन। If A इज़ नेगेटिव माइनस V माइनस यू बाई टी लेस देन ज़ीरो then v is less than u, velocity क्या हो रही है, decrease हो रही है, that is we will see that it is the de-accelerated motion, de-accelerated motion, derivative. Now acceleration is a vector quantity, vector quantity और इसकी direction होगी और acceleration की जो unit आएगी SI unit that will be
मीटर पर सेकंड स्क्वायर एंड सीजीए सिस्टम में आएगी आपके पास सेंटीमीटर पर सेकंड स्क्वायर. दिस इज़ ऑल अबाउट द एक्सेलरेशन. इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल कंटिन्यू द नेक्स्ट टॉपिक. थैंक यू वेरी मच. हेलो बच्चों, हाउ आर यू. इन द लास्ट लेक्चर्स वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द डिस्टेंस, डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी, स्पीड, एक्सेलरेशन एंड सो ऑन. नाउ टुडे वी आर गोइंग टू सॉल्व सम न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स रिलेटेड टू दीज टॉपिक्स. दोज वी हैव ऑलरेडी गेट कंप्लीटेड इन द लास्ट लेक्चर्स. सो द फर्स्ट न्यूमेरिकल प्रॉब्लम इज A woman travels 1 meter towards the north and then 2 meter towards the east. Then what we have to find? We have to find distance and displacement. Now we have the north, south, east and west. This is the origin, point of reference, suppose. Now let us suppose a woman travels 1 meter towards north. 1 meter towards north, that is given. Then 2 meter towards east. 2 meter towards east. What we have to find? The distance. What is the distance? Distance by definition kya hota? It is the total path length covered by an object. Yahan pe kaun cover kar raha hai? That is a woman. Now the distance kya hoga? Distance kitna cover kiya usne? Pehle south to north, that is 1 meter. Then from north to east, that is 2 meter. Then total is 3 meter. The total distance kitna cover hua? That is 3 meter. Next, displacement. Displacement by definition क्या है? It is the shortest distance between the initial. अब initial position क्या है? ये point O and final क्या है? ये point E. Now we have to find this value. अब हमारे पास एक right angle triangle बन गई, तो हमने ये find out करना है. क्या आएगा आपके पास? That will be equal to under root 2 square minus 1 square. That will be equal to 4 minus 1. That is under root 3 meter. This is the displacement covered by a woman. Next is, a car travels 4 kilometer in 3 minutes. Find the speed of car in centimeter per second. अब हमें क्या दिया हुआ है? Distance दिया हुआ है और हमें time दिया हुआ है. We have to calculate the speed. Speed का formula क्या होता है? That is a distance upon a time. Distance that is 4 kilometer. चलो पहले हम सॉल्व कर लेते हैं. डिस्टेंस इज इक्वल टू 4 किलोमीटर. अब मैंने इसको किस में निकालना है? सेंटीमीटर में. पहले 4 किलोमीटर को मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो कितना आ जाएगा? 1000 मीटर. और एक मीटर में कितने सेकंड सेंटीमीटर होते हैं? 2. तो कितना आएगा ये? 2 × 4 × 10^5 लिख सकती हूँ मैं सेंटीमीटर. ओके, नेक्स्ट इज द 3 मिनट्स. 3 मिनट्स में कितने सेकेंड्स हो गए? टाइम विल बी इक्वल टू 3 मिनट्स. दैट इज 3 × 60. दैट इज इक्वल टू 180 सेकेंड्स. Okay, now we have to calculate the speed. What will be speed? हाँ जी, speed क्या आएगी यहाँ पे? Speed will be equal to, अब मैंने distance को centimeter में convert कर दिया, that is 4 × 10^5 cm, and जो आपका time है, that is equal to 180 seconds. Then the speed will be equal to, कितनी आएगी यहाँ पे? 4 × 10^5 upon 180 seconds. इसको सॉल्व कर लेंगे हम. और इसका जो आंसर आएगा आपके पास, दैट विल बी 2.2 × 10^3 cm/s. दिस इज द आंसर ऑफ योर क्वेश्चन. ओके, नेक्स्ट इज आ कार ट्रेवल्स द फर्स्ट 20 किलोमीटर विद अ स्पीड ऑफ 40 km/h एंड देन नेक्स्ट 40 किलोमीटर विद अ स्पीड ऑफ 80 km/h. फाइंड द एवरेज स्पीड. अब हमको यहाँ पे क्या निकालना है? एवरेज स्पीड निकालनी है. व्हाट इज गिवन हियर? मींस मेरे को क्या दिया? फर्स्ट 20 किलोमीटर्स दिए हुए. सपोज कीजिए एक कार है, दैट इज गोइंग टू ट्रेवल फ्रॉम पॉइंट ए टू सी. तो यहाँ पे एक पॉइंट मैं बी ले लेती हूँ, जो ए पॉइंट से कितने डिस्टेंस पे है, दैट इज इक्वल टू 20 किलोमीटर. ओके, एंड बी टू सी कितना डिस्टेंस कवर किया उसने, दैट इज द 40 किलोमीटर्स. बी टू सी डिस्टेंस ट्रेवल्ड इज द 40 किलोमीटर एंड फ्रॉम ए टू बी इट इज 20 किलोमीटर. नाउ आई हैव टू कैलकुलेट द एवरेज स्पीड. अब एवरेज स्पीड निकालने का फॉर्मूला क्या होता है? टोटल डिस्टेंस अपॉन टोटल टाइम.
मीन्स आई हैव टू कैलकुलेट द टोटल डिस्टेंस ट्रेवल्ड फ्रॉम पॉइंट ए टू सी. मेरे को गिवन क्या हुआ है, एक तो मेरे को डिस्टेंस दिया हुआ है टोटल. टोटल डिस्टेंस हम इजीली निकाल लेंगे, क्या होगा 20 + 40 दैट विल बी इक्वल टू 60 किलोमीटर्स. बट टाइम इज नॉट गिवन. अब मेरे को जो स्पीड दी हुई है दोनों इंटरवल्स में, दोनों इंटरवल में डिस्टेंस दिया हुआ है, वहाँ से मैं स्पीड टाइम निकाल सकती हूँ t1 and t2. देन आई विल एड द टाइम दैट विल बी द टोटल टाइम एंड द टोटल डिस्टेंस दैट विल बी इक्वल टू 60 किलोमीटर्स और वहाँ से मैं आंसर निकाल पाऊँगी. तो पहले मेरे को, मैं सपोज कर रही हूँ ए से बी, मेरे को स्पीड की दी हुई है ए बी, वी ए बी ले लेती हूँ मैं सपोज कीजिए. वी ए बी इज़ अ स्पीड फ्रॉम पॉइंट ए टू बी दैट इज़ द 40 किलोमीटर पर आवर. एंड डिस्टेंस कितना दिया हुआ है एस ए बी दैट इज़ 20 किलोमीटर. तो मैं यहाँ से क्या निकाल लूँगी, मैं टाइम निकाल सकती हूँ टी ए बी. टी ए बी दैट विल बी इक्वल टू, फ्रॉम दिस स्पीड क्या होती है आपके पास डिस्टेंस अपॉन टाइम. तो टाइम क्या आएगा आपके पास, डिस्टेंस अपॉन स्पीड. वी ए बी डिस्टेंस कितना आपके पास 20, तो ये स्पीड कितनी होगी आपके पास 40. तो टाइम यहाँ से क्या आ जाएगा आपके पास, टाइम टी ए बी दैट विल बी इक्वल टू 20 upon 40 दैट इज इक्वल टू 1/2 और टी ए बी इज इक्वल टू 0.5 आवर्स. जो टाइम 0.5 आवर्स आपके पास लग रहे हैं फ्रॉम ए टू बी. अब हम यही सॉल्व करेंगे फ्रॉम पॉइंट बी टू सी. फॉर द पॉइंट बी टू सी स्पीड कितनी दी हुई है आपको, बी बी सी दैट इज इक्वल टू 80 किलोमीटर पर आवर एंड एस बी सी दैट इज 40 किलोमीटर. देन द टाइम बी सी कितना आएगा आपके पास, एस बी सी अपॉन वेलोसिटी फ्रॉम बी टू सी. टाइम फ्रॉम बी टू सी दैट विल बी 40 upon 80, ये आएगा आपके पास 1/2 आवर्स दैट इज 0.5 आवर्स. देन टोटल टाइम टी टोटल इज इक्वल टू क्या आएगा आपके पास, टी ए बी प्लस टी बी सी. तो कितना आ गया आपके पास, 0.5 + 0.5 कितना आएगा 1 आवर. और टोटल डिस्टेंस कितना है, 40 + 20 दैट विल बी इक्वल टू 60. देन द एवरेज स्पीड कितनी आएगी, वी एवरेज इज इक्वल टू 60 upon 1 आवर दैट विल बी इक्वल टू 60 किलोमीटर पर आवर. दिस इज योर आंसर. ओके, नेक्स्ट कम टू द नेक्स्ट प्रॉब्लम. अ ट्रेन कवर्स हाफ ऑफ इट्स जर्नी विद अ स्पीड ऑफ 30 मीटर पर सेकेंड एंड द अदर हाफ विद द स्पीड ऑफ 40 मीटर पर सेकेंड. कैलकुलेट द एवरेज स्पीड ऑफ द ट्रेन ड्यूरिंग द होल जर्नी. ओके, अब हमें लास्ट क्वेश्चन में तो हमको डिस्टेंस दिया हुआ था, हमने डिस्टेंस दिया हुआ था, स्पीड दिया हुआ. अब यहाँ पे हमको एक क्लू दिया हुआ कि उसने हाफ डिस्टेंस कवर किया. तो मैं अगेन वैसा ही डायग्राम ड्रॉ कर रही हूँ. ए टू बी जा रही है कोई भी ट्रेन और लेट अस सपोज इट इज़ गोइंग टू कवर द डिस्टेंस दैट इज़ द 2x. कोई कुछ भी मान सकते हैं. मैं 2 इसलिए लेके चल रही हूँ ताकि मेरे को कैलकुलेशंस करनी है ईजी हो जाए. मैं x लूँगी तो यहाँ पे x/2 होगा और उसको कैलकुलेट करना थोड़ा क्या हो जाएगा, डिफ़िकल्ट हो जाएगा. यहाँ पे मेरे पास क्या है, एक पॉइंट सी है. अब उसने हाफ हाफ में डिवाइड किया हुआ है. सी पॉइंट है मीन्स ए से सी तक कितना डिस्टेंस कवर किया दैट इज़ द x एंड सी टू बी अगेन इट इज़ द x. ओके, तो अब मेरे पास यहाँ से ए से सी तक की उसने स्पीड दी हुई है 30 मीटर पर सेकेंड एंड बी सी से बी तक कितनी दी हुई है 40 सेंटीमीटर पर सेकेंड. तो मैं दोनों का डिस्टेंस एक्स एक्स मान के चली हूँ तो टाइम निकाल सकती हूँ. तो मेरे को पास यहाँ दी हुई है, मैं पहले टाइम ए टू सी निकालूंगी तो ये होगा डिस्टेंस ए टू सी अपॉन स्पीड ए टू सी. देन टाइम ए टू सी, डिस्टेंस ए टू सी मैंने कितना लिखे माना है, लेट किया है दैट इज़ एक्स एंड ए टू सी की स्पीड कितनी दी हुई है दैट इज़ द 30 मीटर पर सेकेंड. ओके, तो कितना आ गया यहाँ पे आपके पास, टी ए सी की वैल्यू आ गई आपके पास एक्स अपॉन 30. इसको नाम दे रही हूँ इक्वेशन नंबर 1. सिमिलरली अब मैंने टी सी टू बी निकालना है तो यहाँ पे होगा डिस्टेंस सी टू बी अपॉन स्पीड सी टू बी. टी सी टू बी दैट विल बी इक्वल टू डिस्टेंस फ्रॉम सी टू बी, वट इज़ गिवन दैट वी हैव टेकन एक्स एंड वी सी टू बी कितनी दी हुई है दैट इज़ द 40. और यहाँ से आपके टी सी बी की वैल्यू क्या आ गई आपके पास, दैट इज़ द एक्स बाय 40. ये आ गया इक्वेशन नंबर 2. देन द टोटल टाइम कितना आएगा आपके पास, टोटल टाइम दैट विल बी इक्वल टू टी ए सी प्लस टी सी बी, एक्स बाय 30 प्लस एक्स बाय 40. देन वट विल बी द आंसर, कितना आएगा यहाँ से आपका
एलसीएम आएगा 120, यहाँ पे आएगा आपका 4x प्लस 3x, दैट विल बी इक्वल टू 7x अपॉन 120. दिस इज़ द टाइम. अब मैंने एवरेज स्पीड निकालनी है. एवरेज स्पीड दैट विल बी इक्वल टू टोटल डिस्टेंस अपॉन टोटल टाइम. टोटल डिस्टेंस कितना कवर किया है? 2x. और स्पीड कितनी, सॉरी टाइम कितना है? 7x अपॉन 120. तो यहाँ पे आ जाएगा 2x बाई 7x इंटू 120. एक्स गोज विद एक्स, देन आंसर विल बी इक्वल टू 240 बाई 7, दैट इज द मीटर पर सेकेंड. ओके, तो ये थी आपकी एवरेज स्पीड का आंसर. इस वे में आप एवरेज स्पीड निकाल सकते हो फॉर द डिफरेंट इंटरवल्स. नेक्स्ट इज, अ कार ट्रेवल विद द स्पीड ऑफ 2 meter per second increases its speed to 10 meter per second in the time 4 seconds. What is the acceleration of car? ये है 4 seconds. अब हमको initial speed दी हुई है, इसको मैं V1 मान लूँ. V1 is equal to 10 meter per second. And उसने increment कितना हुआ, sorry, V1 is the 2 meter per second. V1 is equal to 2 meter per second. Increment के बाद कितनी होगी वो 10 meter per second. और जो time लगा कितना लगा है, 4 सेकेंड्स लगा है. तो अब हमने क्या निकालना, एक्सेलरेशन. एक्सेलरेशन क्या आता है? फाइनल स्पीड माइनस वेलोसिटी, सॉरी, अपॉन टाइम. चेंज इन वेलोसिटी अपॉन टाइम. एक्सेलरेशन विल बी इक्वल टू 10 माइनस 2 बाय टी, दैट विल बी इक्वल टू 10 माइनस 2 कितना हो गया आपके पास 8, एंड टाइम कितना दिया 4, दैट इज द 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर. दिस इज द एक्सेलरेशन. अच्छा, ओके बेटा, नाउ यू विल ट्राई द अदर न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स बाय योरसेल्फ. इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम देन यू कैन डिस्कस विद मी. हेलो बच्चों, हाउ आर यू? आई थिंक ऑल विल बी फाइन. आई एम गोइंग टू स्टार्ट द नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज द ग्राफ्स एंड देयर यूजेस. नाउ आई एम गोइंग टू कंसीडर दैट ऑल ऑफ यू हैव रिवाइज्ड द टॉपिक्स दैट वी हैव कंप्लीटेड इन द लास्ट लेक्चर. अब ये देखो हमारे पास नेक्स्ट टॉपिक क्या है, ग्राफ है और उसके यूजेस क्या है. पहले तो ये देखो कि ग्राफ का हमारे जो लाइफ में एडवांटेज क्या है, कि हम ग्राफ प्लॉट कर रहे हैं तो ग्राफ की एडवांटेज क्या है, वो देखने के लिए मैं आपको ये टेबल दिखा रही हूँ. ये देखो मेरे पास क्या है, ग्राफ है. एक मैंने पहले टेबुलर फॉर्म में एक डाटा मेंशन किया हुआ है. यहाँ पे क्या है, यहाँ पे वो एक जो क्रिकेट मैच का यहाँ पे स्कोर बोर्ड आपको शो हो रहा है, ठीक. नंबर ऑफ ओवर्स, यहाँ से 10 ओवर्स तक का डाटा दिया उन्होंने. और द रन्स स्कोर्ड पर ओवर, जैसे फर्स्ट ओवर में कितने हुए, 2, सेकंड में 4, फिर 1, 8, 2, 4, 12, 6, 4, 4. एंड उसके बाद है टोटल रन्स ऑन द स्कोर बोर्ड एट द एंड ऑफ एन ओवर. जैसे फर्स्ट ओवर के बाद कितने थे, 2 थे. सेकंड ओवर के बाद कितने हो गए, 6 हो गए, 2 प्लस 4. थर्ड ओवर के बाद कितने हुए, 7 हुए. फोर्थ के बाद 15. मींस इन रन्स को ऐड कर करके जो स्कोर बोर्ड पे आपका आंसर आ रहा है. अगर मैं आपको ये बोलूं कि ये डाटा आप एनालिसिस करके मेरे को बताओ, यू हैव टू एनालाइज द डाटा एंड देन आंसर द क्वेश्चंस. मैं आपको रेंडमली यहाँ से कोई भी क्वेश्चन पूछ लूँ तो आपको पहले ये टेबल क्या है थॉरली देखना पड़ेगा, देन यू विल गिव द आंसर. मीन्स यहाँ पे जो आपका वर्क होगा दैट विल बी मोर लेबेरियस. मीन्स आपको बहुत ज़्यादा काम करना पड़ेगा. बट अगर हम इस ग्राफ की बात करें, ये बार ग्राफ यहाँ पे हमने ड्रॉ किया है जिसमें नंबर ऑफ ओवर्स ही हुए और रन्स पर ओवर हमने मैंशन किए यहाँ पे. तो ये देखो इस ग्राफ से हम ईजिली देख सकते हैं कि फर्स्ट ओवर में कितने रन थे, 2. अगर आपको मैं रेंडमली पूछ लूँ कि सेवन्थ ओवर में कितने रन थे, तो आप क्या देखोगे, डायरेक्टली सेवन्थ ओवर ये और इसके कॉरेस्पॉन्डिंग ये आपके रन्स आ जाएंगे. सेवन्थ ओवर में कितने रन आ रहे हैं आपके पास, दैट इज़ इक्वल टू 12. मीन्स जो ग्राफ एनालिसिस करना है, ग्राफ से हम जो डाटा एनालिसिस कर रहे हैं, दैट इज़ वेरी ईजी एज कम्पेयर टू द डाटा दैट इज़ एनालाइज इन द टेबुलर फॉर्म. तो चीज़ों को सिंपल बनाने के लिए हम क्या कर रहे हैं, ग्राफ ड्रॉ कर रहे हैं. सिमिलरली एक और ग्राफ देख लें हम. इस ग्राफ में क्या है, 2 टीम्स का जो स्कोर दिया हुआ है, ये देखो टीम ए और टीम बी, यहाँ पे क्या है 2 टीम्स का कंपैरिजन दिया हुआ है. लास्ट ग्राफ में हमने क्या एक ही टीम का डाटा एनालिसिस किया था, और इस ग्राफ में हमारे पास क्या है 2 अलग अलग टीम्स हैं. वो दोनों टीम्स के स्कोर्स को हमने क्या किया है यहाँ पे कंपेयर किया है. अगर मैं आपको 2 बड़े बड़े टेबल दे दूँ और बोलूँ कि इसमें से बताओ कि
जो सेवेंथ ओवर में कौन सी टीम आगे जा रही थी और कौन सी टीम पीछे रह रही थी, तो आपको क्या है बहुत वर्कआउट करना पड़ेगा, उसमें आपको बहुत टीडियस वर्क हो जाएगा वो। बट अगर मैं ये आपको ग्राफ शो करूँ तो आप एक सेकंड में बता दोगे कि मैंने आपको सेवेंथ ओवर में पूछा तो ये रहा सेवेंथ ओवर, जो सेवेंथ ओवर में है टीम ए का ग्राफ क्या है, दैट लैग्स बिहाइंड द ग्राफ ऑफ द टीम टू। वन टीम का ग्राफ है वो टीम टू के कंपैरिजन क्या है, पीछे रह रहा है। तो मींस हम ग्राफ से जो टीडियस कैलकुलेशंस होती हैं उसको वेरी सिंप्लीफाइड वे में क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। अब हमने ये देखना है कि इन ग्राफ का हम फिजिक्स में कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो यूज़ करने से पहले हमको कुछ ग्राफ ड्रॉ करने हैं फॉर द डिफरेंट टाइप ऑफ द मोशंस। तो फर्स्ट टाइप ऑफ जो ग्राफ हमने बनाना है दैट इज़ द डिस्टेंस टाइम ग्राफ, और कई बुक्स में इसको हमने पोजीशन टाइम ग्राफ भी बोला होता है। पहला हमारे पास ग्राफ का है डिस्टेंस टाइम और पोजीशन टाइम ग्राफ। ओके, तो डिस्टेंस टाइम ग्राफ हमने दो केसेस में बनाना है। एक केस में हमने वो लेके चलना है यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट होगा आपका रेस्ट पे होगा, और सेकंड केस में हमने वो लेके चलना है जहाँ पे आपका जो ऑब्जेक्ट है वो यूनिफॉर्म स्पीड के साथ मूव हो रहा है। फर्स्ट केस इज द व्हेन द ऑब्जेक्ट इज स्टेशनरी। डिस्टेंस टाइम ग्राफ फॉर एन ऑब्जेक्ट दैट इज स्टेशनरी है वो। तो ये देखो, पहले तो हमने जब भी हम ग्राफ बनाते हैं, आपने मैथ में बनाना सीखा हुआ है कि हमको दो कोऑर्डिनेट चाहिए होते हैं। अगर डिस्टेंस टाइम ग्राफ है तो चलो पहले मैं टेबल बना देती हूँ। यहाँ पे मेरे को क्या चाहिए, डिस्टेंस चाहिए और टाइम चाहिए। ये मैं एक्स की वैल्यू डिस्टेंस रिप्रेजेंट कर रही है, टाइम। अब मैं यहाँ पे हम मान के चल रहे हैं कि लेट अस सपोज इनिशियली इस स्ट्रेट लाइन पे ये पॉइंट ऑफ ओरिजन है और ये पार्टिकल क्या है आपके पास, सपोज करो 1 मीटर पे है, 1 मीटर पे वो रेस्ट पे है। तो टाइम तो पास हो रहा है, टाइम टी इज इक्वल टू जीरो पे कितना है, 1 मीटर डिस्टेंस है उसका, 1 सेकंड के क्या होगा, 1 मीटर ही रहेगा क्योंकि जो ऑब्जेक्ट है वो तो हम रेस्ट पे मान के चल रहे हैं। अब 2 सेकंड के बाद 1 मीटर, 3 सेकंड के बाद 1 मीटर, मीन्स टाइम पास हो रहा है बट जो उसकी पोजिशन है दैट रिमेन्स फिक्स्ड। तो क्या है, जो ऑब्जेक्ट क्यों हम ये मान के चल रहे हैं, क्योंकि हमने ये माना है कि जो ऑब्जेक्ट है वो कहाँ पे है, रेस्ट पे है। तो जब भी हम ग्राफ बनाते हैं तो सबसे पहले हमें दो कोऑर्डिनेट चाहिए, यहाँ पे एक पोजीशन कोऑर्डिनेट है यहाँ, और ये दूसरा क्या है, टाइम कोऑर्डिनेट। तो सबसे पहले हमको ये देखना होता है कौन सा कोऑर्डिनेट डिपेंडेंट है एंड कौन सा इंडिपेंडेंट है। डिपेंडेंट मीन्स जो दूसरे पे डिपेंड कर रहा है। अब ये देखो, जो एक्स की वैल्यू वो टाइम पे डिपेंड करेगी, मीन्स अगर ऑब्जेक्ट मूव होगा तो वो पोजीशन टाइम के साथ चेंज होगी, मीन्स जब पोजीशन चेंज हो रही है तो टाइम साथ चेंज हो ही रहा है। बट ये तो नहीं है कि अगर हम ये बोलें कि जो पोजीशन अगर वो 2 मीटर पे जाएगा उसके बाद ही 1 सेकंड आएगा, ये तो पॉसिबल नहीं है ना। तो टाइम तो अपनी स्पीड से चलता रहा जा रहा है, टाइम को एक्स के साथ कोई लेना देना नहीं है, टाइम अपना पास हो रहा है बट जो एक्स है वो टाइम पे डिपेंड हो रही है। बट ये तो नहीं है कि टाइम एक्स पे डिपेंड हो रहा है कि अगर एक्स 1 मीटर होगा तो ही टाइम 1 सेकंड होगा, अगर एक्स 3 मीटर होगा तो ही टाइम 5 सेकंड होगा, ये तो नहीं है ना। जैसे क्लॉक है वो हमारे अकॉर्डिंग तो नहीं चलता ना, क्लॉक तो अपने अकॉर्डिंग चलता है। ये तो नहीं हम बोल रहे कि अगर मेरा ये काम इतना बड़ा है तो क्लॉक को जब मेरा काम खत्म हो गया तो क्लॉक तभी ये 1 घंटा पास आउट करेगा, ठीक है। तो टाइम क्या है, यहाँ पे इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट है, और जो पोजीशन है दैट इज़ द डिपेंडेंट कोऑर्डिनेट। तो जो इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट है दैट इज़ ऑलवेज सेलेक्टेड अलोंग द एक्स एक्सिस, और जो डिपेंडेंट होता है वो हम किसके अलोंग लेके चलते हैं, दैट इज़ ऑलवेज टेकन अलोंग द वाई एक्सिस। ओके, अगर हम यहाँ पे ग्राफ बनाएं तो टाइम क्या आपके पास जा रहा है, 0, 1, 2, 3 सेकंड्स का मैंने टाइम इंटरवल लिया, आप आगे भी ले सकते हो। और जो मेरा डिस्टेंस है लेट अस सपोज यहाँ पे 1 मीटर है, तो 0 टाइम पे भी 1 मीटर था, 1 सेकंड पे भी 1 मीटर है, 2 सेकंड पे भी 1 मीटर है, 3 सेकंड पे भी क्या है, 1 मीटर है। मीन्स जो डिस्टेंस की वैल्यू है जो और पोजीशन की वैल्यू है दैट इज़ नॉट गोइंग टू चेंज। तो ग्राफ आपके पास कौन सा आ रहा है, इट इज़ अ स्ट्रेट लाइन ग्राफ दैट इज पैरेलल टू द टाइम एक्सिस। सॉरी, मीन्स जो आपका ग्राफ है पोजीशन टाइम ग्राफ है दैट विल बी अ स्ट्रेट लाइन, बट किसके पैरेलल आ रहा है, टाइम एक्सिस के पैरेलल आपके पास अपीयर हो रहा है। ओके, नेक्स्ट आपके पास है सेकंड, हमने केस लेना है
when the body is or the object is moving with uniform speed. सेकेंड ग्राफ हमने बनाना है डिस्टेंस टाइम ग्राफ. व्हेन ऑब्जेक्ट इज मूविंग विथ यूनिफॉर्म स्पीड. कई बार हम जो डिस्टेंस और टाइम है उसको हम डिस्प्लेसमेंट टाइम भी लेके चल देते हैं, क्योंकि जो फिजिकल मीनिंग है स्पीड और वेलोसिटी का वो तो क्या है आपके पास सेम ही है. स्पीड भी आपको क्या बताती है, दैट इज़ द फास्टनेस ऑफ द ऑब्जेक्ट. वेलोसिटी भी फास्टनेस बताती है, बट डिफरेंस क्या है इसमें कि जो वेलोसिटी है वो एक डायरेक्शन साथ मेंशन करेगी और जो स्पीड है वो डायरेक्शन मेंशन नहीं करेगी. तो कभी कभी हम डिस्टेंस टाइम ग्राफ को डिस्प्लेसमेंट टाइम भी ग्राफ डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ भी कंसीडर कर लेते हैं. मीन्स अगर और इसको और सिंपल वर्डिंग में बोलूं कि अगर मैं डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ डाउंगी तो वो भी ऐसा ही बनेगा. अब मेरे पास क्या है कि अगर मैं यूनिफॉर्म स्पीड ले लूं, चलो मैं साथ में मेंशन कर देती हूं, यूनिफॉर्म वेलोसिटी और स्पीड दोनों का ग्राफ सेम बनेगा. अब मेरे पास क्या है, स्पीड यूनिफॉर्म है, स्पीड और वेलोसिटी दोनों क्या आपके पास यूनिफॉर्म चल रही हैं. यूनिफॉर्म चल रही हैं तो जो डिस्प्लेसमेंट और द डिस्टेंस, यहाँ पे एक्स डिस्प्लेसमेंट भी लेके चल सकते हो. अगर आप वेलोसिटी की बात करोगे तो एक्स को मैं डिस्प्लेसमेंट मान लूँगी, अगर आप स्पीड मान के चलोगी तो एक्स को मैं डिस्टेंस मान के चल रही हूँ. ओके, तो अब ये यूनिफॉर्म कब रहेगी, व्हेन द ऑब्जेक्ट कवर्स इक्वल डिस्टेंस और द इक्वल डिस्प्लेसमेंट इन इक्वल इंटरवल्स ऑफ टाइम. मीन्स यहाँ पे मैं जीरो से शुरू कर लेती हूँ, जीरो 2 meter, 4 meter, 6 meter एंड 8 meter. लेट अस सपोज 2 meter के जो डिफरेंस में उसका डिस्टेंस और द डिस्प्लेसमेंट बढ़ रहा है और टाइम 1 सेकेंड मैंने इंक्रीज कर दिया, तो यहाँ पे जो स्पीड और वेलोसिटी क्या रहेगी आपकी, कांस्टेंट ही रहेगी, कांस्टेंट आ रही है. तो आपका आंसर भी क्या आएगा, ये देखो 0/0, फिर कितनी आई आपके पास 2 2 2 एंड 2. मीन्स जहाँ पे जो आपकी स्पीड और वेलोसिटी है दैट इज़ द 2 meter per second. जो वेलोसिटी और स्पीड है दैट इज़ ऑलवेज कांस्टेंट, कांस्टेंट हो तो जो मोशन होगा वो कौन सा होगा आपके पास, यूनिफॉर्म मोशन होगा. ओके, अगर हम ये ग्राफ ड्रॉ करें तो अगेन टाइम क्या आपके पास इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट है और डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट इज़ द डिपेंडेंट कोऑर्डिनेट. यहाँ पे 0, 1, 2, 3, 4 और यहाँ पे मैंने लिया है 2, 4, 6 एंड 8. तो ग्राफ बनाए हम, 0 पे 0, टाइम 1 सेकेंड था तो डिस्टेंस कितना हुआ उसके पास, दैट इज़ द 2 meter. 2 सेकेंड के पास कितना उसके पास 2, 4. 3 सेकेंड में कितना है, यहाँ पे आ गया आपके पास 6. और 4 सेकेंड पे कितना हुआ, कितना कवर किया, दैट इज़ द 8. तो ग्राफ कैसा बनेगा, ग्राफ विल बी लाइक दिस. ग्राफ इज अगेन स्ट्रेट लाइन, बट नाउ ये कहाँ से पास हो रहा है, ये ओरिजिन से पास हो रहा है. The graph is a straight line, but it is passing through the origin. Okay, तो जो आपके पास distance time graph है stationary object के लिए क्या बन रहा है, that is the straight line parallel to the time axis. And जो आपके पास uniform motion के लिए है that is again straight line but passing through the origin. ये वो केस है जब हम मान के चल रहे हैं कि जो आपका object है initially जो उसने डिस्टेंस कवर किया था दैट इज़ ऑल्सो 0. बट अगर मैं यहाँ पे कोई और सिनेरियो लेके चलूँ कि मैं यहाँ से 2 ले लूँ, 2, 4, 6, 8, 10, मीन्स इनिशियली वो 2 meter पे था जब हमने टाइम नोट करना शुरू किया, स्टार्ट किया, उसी टाइम वो कहाँ पे था, 2 meter पे था. तो ग्राफ कैसा बनेगा, दोबारा मैं रीड्रॉ कर रही हूँ ग्राफ को ये डाटा कंसीडर करके. 0, 1, 2, 3, 4 सेकेंड तक जा रहा है और यहाँ से मेरे पास जा रहा है 2, 4, 6, 8 एंड यहाँ पे मैंने एक नंबर बढ़ा दिया दैट इज़ द 10. अब मेरे पास 0 पे कौन सी वैल्यू आ रही है, 2. 0 पे कितना डिस्टेंस है, डिस्प्लेसमेंट है 2. 1 पे कितना है, 4. 2 पे कितना है, 6. 3 पे कितना आ रहा है, दैट इज़ द 8 एंड 10 इज़ एट द 4. नाउ द ग्राफ कैसा बन रहा है हमारे पास, अगेन स्ट्रेट लाइन है बट नाउ इट इज़ नॉट गोइंग टू पास थ्रू द ओरिजिन. मीन्स अगर हम जनरलाइज करें केस दोनों को कि अगर ऑब्जेक्ट यूनिफॉर्म मोशन में है, उसकी वेलोसिटी और स्पीड यूनिफॉर्म है, तो ग्राफ क्या बनेगा, स्ट्रेट लाइन बनेगा. अगर वो स्टार्टिंग में ओरिजिन पे पड़ा था तो ग्राफ ओरिजिन से पास होगा, अदरवाइज इट विल नॉट पास थ्रू द ओरिजिन. ओके, तो ये थे 2 ग्राफ आपके पास डिस्टेंस और टाइम के लिए और द डिस्प्लेसमेंट वर्सेज टाइम. अब हमने इन दोनों ग्राफ
ये एक ग्राफ हम एक पर्टिकुलर टाइम पे यूज़ करेंगे और इसके यूजेस बताने हैं कि इन ग्राफ को ड्रॉ करने में हमारा बेनिफिट क्या है. व्हाट इज़ द बेनिफिट ऑफ ड्राइंग दीज ग्राफ्स. तो सबसे पहले मैं लेके चल रही हूँ यूनिफॉर्म मोशन के लिए पासिंग थ्रू द ओरिजिन. आप कोई भी लेके चल सकते हो. लेट अस सपोज ऑब्जेक्ट इज गोइंग टू ट्रेवल विद द यूनिफॉर्म वेलोसिटी और द यूनिफॉर्म स्पीड. तो यहाँ से मैंने ये ग्राफ ड्रॉ किया. हमने पीछे देखा कि ग्राफ ऐसा बनेगा टाइम और एक्स एक्सिस के बीच में. तो नाउ आई एम गोइंग टू कंसीडर, हमारा हेडिंग क्या है, यूजेस ऑफ डिस्टेंस टाइम और डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ. डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ. तो यहाँ पे मैंने इस ग्राफ में कोई दो पॉइंट्स ले लिए. लेट अस सपोज दिस इज़ द पॉइंट बी एंड दिस इज़ द पॉइंट सी. अब मैं कॉरेस्पॉन्डिंग इसके कोऑर्डिनेट्स नोट कर सकती हूँ जो तो सबको आते हैं करने. तो लेट अस सपोज सी पॉइंट पे टाइम कितना था, t1 था. बी पॉइंट पे टाइम कितना है, t2 है. सी पॉइंट पे जो डिस्टेंस है दैट इज़ x1 एंड बी पॉइंट पे डिस्टेंस कितना है, दैट इज़ x2. ओके, अगर मैं यहाँ पे स्लोप निकाल लूँ, इसकी स्लोप ऑफ द ग्राफ. स्लोप आप सबको निकालनी आती है. अगर आपको कोई भी ग्राफ दिया हुआ है एक्स एंड वाई कोऑर्डिनेट में, आप दो पॉइंट्स लेते हो, दो पॉइंट्स लेके आप चेंज इन वाई कोऑर्डिनेट निकालते हो और चेंज इन एक्स कोऑर्डिनेट निकालते हो. तो स्लोप क्या होती है आपके पास, बेसिकली चेंज इन वाई कोऑर्डिनेट अपॉन चेंज इन एक्स कोऑर्डिनेट. तो अगर यहाँ पे हम स्लोप निकालेंगे, स्लोप ऑफ ग्राफ, स्लोप ऑफ एक्स टी ग्राफ लिख सकती हूँ मैं इसको शॉर्ट में, एक्स टी ग्राफ. यहाँ से वाई कोऑर्डिनेट कौन सा है, x2 माइनस x1, एक्स कोऑर्डिनेट t2 माइनस t1. ओके, तो ये क्या आपके पास एक्स टी ग्राफ की जो स्लोप है दैट इज इक्वल टू डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम. और मैं इसको ऐसे लिख सकती हूँ डेल्टा एक्स बाई डेल्टा टी. और ये क्या होती है आपके पास एवरेज स्पीड और एवरेज वेलोसिटी. मींस अगर आप डिस्टेंस टाइम ग्राफ लेके चल रहे हो तो ये आपको पास एवरेज स्पीड आएगी. अगर आप डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ लेके चल रहे हो तो इस एक्सप्रेशन को हम क्या लिखेंगे, इट इज़ रिटन एज द एवरेज वेलोसिटी. सो हम यहाँ से लिख सकते हैं एवरेज स्पीड और वेलोसिटी. डिपेंड कर रहा है आप ग्राफ कौन सा कंसीडर कर रहे हो. अगर डिस्टेंस टाइम ग्राफ है तो स्पीड आएगा. अगर आप डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ लेके चल रहे हो तो वहाँ पे हम वेलोसिटी बोल रहे हैं. दैट इज इक्वल टू द स्लोप ऑफ एक्स टी ग्राफ. मींस अगर आपको ग्राफ दिया हुआ है, आपको स्पीड और वेलोसिटी निकालनी हो, तो सिंपली हम उसकी क्या निकाल लेंगे, स्लोप. जो स्लोप होगी वही क्या देगी, उसकी वेलोसिटी और स्पीड. अगर डिस्टेंस टाइम ग्राफ है तो स्पीड आ जाएगी. अगर वेलोसिटी टाइम ग्राफ गिवन है, सॉरी डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ गिवन है, तो उसकी स्लोप किसके इक्वल होगी, दैट विल बी इक्वल टू द वेलोसिटी. ओके, नाउ अगर हम स्लोप की बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो मैंने यहाँ से लिया था y2 माइनस y1 अपॉन x2 माइनस x1. इफ दिस लाइन मेक्स एन एंगल थीटा विद द एक्स एक्सिस, ये एंगल कितना है, थीटा है, तो ये एंगल भी क्या होगा, थीटा होगा, बिकॉज दीज आर द टू पैरेलल लाइन. इनको एक स्ट्रेट लाइन क्या कर रही है, कट कर रही है. दिस एंगल विल बी इक्वल टू दिस. अगर यहाँ मैं से मैं टेन थीटा निकाल लूँ, टेन थीटा दैट विल बी इक्वल टू द y2 माइनस y1 अपॉन x2 माइनस x1 अगेन. तो ये भी क्या जाएगी, स्लोप. मीन्स आप स्लोप यहाँ से भी निकाल सकते हो. अगर मैं सिंपली आपको ये ग्राफ दे रही हूँ, तो सपोज करो मैंने ये ग्राफ दिया आपको, एक्स टी ग्राफ मैंने आपको दिया हुआ है, सॉरी टी विल बी अलोंग द एक्स एक्सिस, एक्स विल बी अलोंग द वाई एक्सिस. मेरे पास दो ऑब्जेक्ट्स हैं जो कार्स हैं, सपोज करो कार ए एंड बी है. और मैं आपको से ये पूछ रही हूँ कि विच कार इज़ ट्रेवलिंग फास्टर. दोनों में से कौन सी कार फास्टर चल रही है, तो हम ये एंगल देख लेंगे. ये एंगल ए का एंगल थीटा वन मान लेके चल रही हूँ, बी का एंगल थीटा टू. तो यहाँ से अगर स्लोप निकालेंगे हम, तो डायरेक्टली टेन थीटा भी लिख सकते हैं. टेन थीटा वन आ जाएगी स्लोप फर्स्ट ग्राफ की, ए की ले लें, तो ये क्या आएगी, बी ए स्पीड और द वेलोसिटी ऑफ द कार ए एंड स्पीड ऑफ कार बी दैट विल बी इक्वल टू टेन थीटा टू. अब थीटा टू किसके ग्रेटर है, थीटा वन से ग्रेटर है, तो जो आपके पास कार बी है वो क्या होगी, फास्टर होगी एज़ कम्पेयर टू कार ए.
सो अगर आपको सिंपली ग्राफ दिया हुआ है, हमने वहाँ से स्पीड और वेलोसिटी को कंपेयर करना है, तो हम वहाँ से सिंपली क्या करेंगे, स्लोप निकालेंगे, स्लोप निकालने के बाद हम कंपेयर कर लेंगे। ओके चलो नेक्स्ट इज द, ये तो था हमारे पास किसकी बात कर रहे थे हम, यूनिफॉर्म मोशन की बात कर रहे थे। एक केस में हमने क्या लिया था कि ऑब्जेक्ट आपके पास रेस्ट पे है, सेकंड केस में जो मोशन था दैट वाज द यूनिफॉर्म मोशन। अब अगेन हम डिस्प्लेसमेंट और द डिस्टेंस टाइम ग्राफ ड्रॉ करेंगे, बट नाउ द मोशन विल बी नॉन यूनिफॉर्म। यहाँ पे मैं लिख रही हूँ एक्स टी ग्राफ फॉर नॉन यूनिफॉर्म मोशन, एक्स टी ग्राफ फॉर नॉन यूनिफॉर्म मोशन। नॉन यूनिफॉर्म मोशन हमने पढ़ लिया, नॉन यूनिफॉर्म मोशन वो होता है जिसमें स्पीड और वेलोसिटी क्या होगी उसकी वेरिएबल होगी। वेरिएबल होगी तो ग्राफ तो स्ट्रेट लाइन नहीं आएगा, इन दैट केस जो ग्राफ आएगा वो ऐसा बनेगा, टाइम एक्स द ग्राफ विल बी लाइक दिस। ऐसे भी बन सकता है, टी ऐसे ले लो, एक्स ले लो, ये ऐसे भी हो सकता है। मीन्स यहाँ पे स्ट्रेट लाइन ग्राफ ना बन के कौन सा बनेगा आपके पास, कर्व्ड ग्राफ आएगा। यू कैन ड्रॉ बाय टेकिंग एनी एग्जांपल इनटू कंसीडरेशन। नाउ अब हम इसका यूज़ देख रहे हैं, यूज़ देखो मैंने एक ग्राफ शो कर रही हूँ, दैट इज़ नॉट अ स्ट्रेट लाइन, स्ट्रेट लाइन नहीं है, तो मीन्स जो ऑब्जेक्ट का मोशन होगा दैट विल बी नॉन यूनिफॉर्म। टाइम इज़ अलॉन्ग एक्स एक्सिस एंड एक्स इज़ अलॉन्ग वाई एक्सिस। अब मैं अगर यहाँ पे दो पॉइंट्स ले लूँ, पॉइंट ए पॉइंट बी, अब इन दोनों के बीच में मैंने एवरेज वेलोसिटी निकालनी है, तो एवरेज का फॉर्मूला तो वही रहता है, दैट विल बी इक्वल टू द स्लोप ऑफ द लाइन बिटवीन द टू पॉइंट्स। तो यहाँ से मैं क्या निकालूँगी, अगर मैं यहाँ से एवरेज स्पीड और वेलोसिटी निकालूँगी तो दैट विल बी इक्वल टू स्लोप ऑफ द लाइन ए बी, मीन्स जो ए और बी के बीच का पोर्शन है उसकी स्लोप निकाल लूँगी। और यहाँ पे चलो मेंशन कर लेते हैं, टी वन टी टू एक्स वन एंड नेक्स्ट इज द एक्स टू। तो यहाँ से आपकी वी एवरेज क्या आएगी, एक्स टू माइनस एक्स वन अपॉन टी टू माइनस टी वन। तो ये भी क्या आई आपके पास, स्लोप ही है इस लाइन की, इस लाइन की क्या रही है आपके पास, स्लोप आ रही है। तो वी एवरेज विल बी इक्वल टू स्लोप ऑफ लाइन ए बी। अब ये देखो जो एवरेज आपके पास यूनिफॉर्म मोशन होता है उसमें थ्रू आउट द मोशन जो स्पीड और वेलोसिटी क्या रहती है, दैट इज ऑलवेज कॉन्स्टेंट। मीन्स चाहे तो आप वहाँ पे कौन सी निकाल लो, आप इंस्टेंटेनियस निकाल लो, चाहे आप एवरेज स्पीड और वेलोसिटी निकालो, बोथ विल बी सेम। तो इसलिए हमने जो यूनिफॉर्म मोशन का ग्राफ डिस्कस किया था वहाँ पे मैंने एक ही स्पीड लिखी है, एवरेज ही निकाली थी, इंस्टेंटेनियस की हमने बात ही नहीं की। चलो हम साथ में मैं यहाँ पे ऐड कर देती हूँ कि जो एवरेज और द इंस्टेंटेनियस स्पीड और वेलोसिटी क्या रहेगी आपकी, दैट विल बी सेम, दैट विल बी इक्वल टू द स्लोप ऑफ द ग्राफ। बट इन केस ऑफ द नॉन यूनिफॉर्म मोशन, अगर हम बात कर रहे हैं नॉन यूनिफॉर्म मोशन की, तो नॉन यूनिफॉर्म मोशन में क्या होगा कि आपका इंस्टेंटेनियस और जो आपकी एवरेज स्पीड और वेलोसिटी है वो क्या आएगी, डिफरेंट आएगी। यहाँ पे मैंने एवरेज तो लिख दी, दैट इज इक्वल टू द स्लोप ऑफ द लाइन ए बी, जैसे हमने लास्ट केस में निकाला था वही सेम केस है। अगर मैं आपको यहाँ पे इंस्टेंटेनियस की बात कर रही हूँ कि वी आर गोइंग टू कैलकुलेट द इंस्टेंटेनियस स्पीड और वेलोसिटी एट अ पॉइंट ए, इन दैट केस मैंने क्या बोला था आपको कि टाइम इंटरवल मैंने क्या लेना, बहुत छोटा लेना है। मीन्स अगर आपका ए पॉइंट टी वन टाइम पे आ रहा है तो मैं यहाँ पे टाइम इंटरवल बहुत छोटा ले लूँगी। यहाँ पे मैं अगेन टाइम कुछ लेके चल रही हूँ, ये टाइम मैं जस्ट ग्राफ पे शो करने के लिए मैंने ड्रॉ किया, अदरवाइज हम टाइम इससे भी कम लेंगे। मीन्स और हम ये मान के चल रहे हैं कि मैं यहाँ पे कोई पॉइंट सी लेके चल रही हूँ, दैट इज़ वेरी क्लोज टू द पॉइंट ए, दैट इज़ वेरी क्लोज टू द पॉइंट ए। और हम और मैं ये कहूँ कि अगर मैं यहाँ पे पॉइंट ए पे एक टेंजेंट ड्रॉ कर रही हूँ, इफ़ आई एम गोइंग टू ड्रॉ द टेंजेंट एट द पॉइंट ए, देन द बोथ पॉइंट्स विल लाई ऑन द सेम टेंजेंट। ए एंड सी पॉइंट्स क्या लाई कर रहे हैं आपके पास, सेम टेंजेंट पे ही लाई कर रहे हैं। तो उसमें क्या आएगा आपके पास, अब मैंने यहाँ पे टेंजेंट ड्रॉ की, टेंजेंट को एक्सटेंड किया, दैट इज गोइंग टू कट एट अ पर्टिकुलर एंगल ऑन द टाइम एक्सिस।
अब मैं यहाँ से ये थीटा निकाल सकती हूँ, थीटा। अब हमने पीछे देखा था कि स्लोप किसके इक्वल होती है, स्पीड के इक्वल होती है, और स्लोप टेन थीटा की इक्वल भी होती है। अगर मैं यहाँ पे इस टेंजेंट की स्लोप निकाल रही हूँ, जो मैं टेंजेंट किस पे ड्रॉ की है, पॉइंट ए के ऊपर, तो वो टेंजेंट क्या दे रही है, पॉइंट ए पे इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी की वैल्यू दे रही है। तो जो आपके पास इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी क्या होगी, आपके पास इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी और स्पीड दैट विल बी इक्वल टू स्लोप ऑफ टेंजेंट एट पॉइंट ए। ए पॉइंट पे, जो जिस पॉइंट पे हमने इंस्टेंटेनियस स्पीड और इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी निकालनी है, उस पॉइंट पे हम क्या ड्रॉ करेंगे, एक वो ड्रॉ कर देंगे, टेंजेंट ड्रॉ कर देंगे, उस टेंजेंट की स्लोप निकालेंगे। जो उस टेंजेंट की स्लोप होगी वो हमें क्या देगी, दैट विल बी इक्वल टू द इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी और द इंस्टेंटेनियस स्पीड। सो इन दिस वे वी कैन कैलकुलेट द एवरेज स्पीड और द इंस्टेंटेनियस स्पीड और इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी फ्रॉम द एक्स टी ग्राफ। सिमिलरली वी कैन फाइंड द, ये हमने वेरिएबल मोशन के लिए था, नॉन यूनिफॉर्म मोशन की बात कर रहे हैं, यहाँ पे हम यूनिफॉर्म मोशन की बात कर रहे थे, वी आर टॉकिंग अबाउट द यूनिफॉर्म मोशन हेयर। सो इन दिस वे वी कैन ईजिली कैलकुलेट द वेलोसिटी एंड स्पीड फ्रॉम द एक्स टी ग्राफ, चाहे वो हमारे पास एवरेज वेलोसिटी है, चाहे हमारे पास वो क्या है, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी है। ओके, इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल कंटिन्यू विद द नेक्स्ट टॉपिक्स। थैंक यू वेरी मच। हेलो बच्चों, हाउ आर यू? नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट द नेक्स्ट टॉपिक। जैसे हमने लास्ट लेक्चर में कवर किया था, हम डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ कर रहे थे, वेलोसिटी टाइम और द डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ्स के हमने यूजेस कर लिए थे, हमने ग्राफ ड्रॉ कर लिए थे। नेक्स्ट टाइप हमारा ग्राफ है जो है वो है हमारे पास वेलोसिटी टाइम ग्राफ। बट वेलोसिटी टाइम ग्राफ स्टार्ट करने से पहले हम एक और टॉपिक पढ़ेंगे, दैट इज़ द एक्सेलरेशन। पहले हम एक्सेलरेशन पढ़ेंगे, उसके बाद हम वेलोसिटी टाइम ग्राफ देखेंगे कैसा होता है फॉर द यूनिफॉर्म एंड नॉन यूनिफॉर्म मोशन के लिए, और देन वी विल फाइंड द यूजेस ऑफ दैट ग्राफ। नाउ कम टू द टॉपिक, दैट इज़ द एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन सबने वर्ड सुना हुआ है। आप स्कूटर चलाते हो, आप कार चलाते हो, तो वहाँ पे एक पॉइंट होता है जिसको हम नाम देते हैं एक्सेलरेटर, उसको हम एक्सेलरेटर बोलते हैं। तो एक्सेलरेटर का काम क्या होता है, आप एक्सेलरेट को घुमाते हो तो आपके स्कूटर की स्पीड क्या हो जाती है, अप हो जाती है। आप उसको बैकवर्ड डायरेक्शन में वो मूव करते हो तो जो स्कूटर की स्पीड है वो क्या हो जाती है, उसकी कम हो जाती है। तो एक्सेलरेटर का क्या काम है, उसकी वेलोसिटी और उसकी स्पीड को क्या कर रहा है, वो कम या ज़्यादा कर रहा है। ओके, तो वहाँ पे तो हम एक वर्ड ही यूज़ कर रहे हैं, दैट इज़ द एक्सेलरेटर, बट हम फिजिक्स में इसको दो नाम देते हैं, एक होता है एक्सेलरेशन, एक होता है डी एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन मीन्स जब आप उसको फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव कर रहे हो और आपके स्कूटर की स्पीड और वेलोसिटी क्या बढ़ रही है, तो उसको हम बोलते हैं एक्सेलरेशन। अगर हम उसको बैकवर्ड डायरेक्शन में मूव करेंगे, आपकी स्कूटर की वेलोसिटी क्या और स्पीड क्या है कम हो रही है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, दैट इज़ डी एक्सेलरेशन। तो एग्जांपल से क्लियर हो रहा है एक्सेलरेशन का क्या मीनिंग होता है। एक्सेलरेशन का मीनिंग क्या है कि हम देख रहे हैं कि टाइम के साथ उसकी वेलोसिटी कैसे चेंज हो रही है। हाउ डज द वेलोसिटी ऑफ एन ऑब्जेक्ट चेंजेस विद द पैसेज ऑफ द टाइम। जो वहाँ पे फिजिकल क्वांटिटी हम यूज़ करेंगे इस चेंज को मेजर करने के लिए, दैट इज कॉल्ड एक्सेलरेशन। तो एक्सेलरेशन की डेफिनेशन क्या होती है, एक्सेलरेशन इज इक्वल टू रेशियो ऑफ चेंज इन वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट अपॉन टाइम टेकन फॉर दिस चेंज। इस चेंज के लिए उसने कितना टाइम लिया, तो उसको हम बोलते हैं एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन का जो सिंबल हम यूज़ करेंगे, दैट विल बी द स्मॉल ए। नो एक्सेलरेशन अगर मैं मान के चलूँ एट टाइम टी वेलोसिटी इज़ अ यू, टाइम टी डैश पे वेलोसिटी वी होगी, तो एक्सेलरेशन क्या आएगा, फाइनल वेलोसिटी माइनस इनिशियल वेलोसिटी अपॉन फाइनल टाइम माइनस इनिशियल टाइम। सो दिस इज द फॉर्मूला ऑफ एक्सेलरेशन। जो एक्सेलरेशन के अब ये देखो, एक्सेलरेशन अगर आपका पॉजिटिव होगा, मींस अगर आपकी स्पीड बढ़ रही है, इफ़ वी इज़ ग्रेटर देन यू मींस अगर आपकी फाइनल वेलोसिटी इनिशियल वेलोसिटी से क्या है, ग्रेटर है, तो एक्सेलरेशन क्या आएगा आपके पास, पॉजिटिव। फर्स्ट केस है, इफ़ वी इज़ ग्रेटर देन यू देन द एक्सेलरेशन विल बी पॉजिटिव एंड मोशन इज सेड टू बी
एक्सेलरेटेड मोशन. ओके, द मोशन इज सेड टू बी एक्सेलरेटेड मोशन. सेकेंड क्या है आपके पास, इफ वी इज लेस देन यू, v की वैल्यू u से कम है, तो यहाँ से a की वैल्यू क्या आएगी, नेगेटिव आएगी. तो मोशन को हम क्या बोलते हैं, डी एक्सेलरेटेड मोशन. द मोशन इज सेड टू बी डी एक्सेलरेटेड मोशन. ओके, यूनिफॉर्म मोशन, सॉरी एक्सेलरेटेड मोशन एंड डी एक्सेलरेटेड मोशन. नो व्हाट विल बी द एसआई यूनिट्स ऑफ एक्सेलरेशन, एसआई यूनिट्स होती हैं इसकी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, एंड सीजीएस में होती है इसकी सेंटीमीटर पर सेकेंड स्क्वायर. दीज आर द यूनिट्स ऑफ एक्सेलरेशन. अब जैसे हमने यूनिफॉर्म वेलोसिटी, यूनिफॉर्म स्पीड डिफाइन की, उसके बाद हमने नॉन यूनिफॉर्म डिफाइन की, नॉन यूनिफॉर्म वेलोसिटी, नॉन यूनिफॉर्म स्पीड. सिमिलरली वी हैव टू डिफाइन हियर द यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन एंड नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, और उसको हम बोलते हैं यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन. ओके, ऐसे भी बोल देते हैं हम यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन और यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड मोशन. यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड मोशन मीन्स इफ द एक्सेलरेशन इज कॉन्स्टेंट, एक्सेलरेशन कॉन्स्टेंट है बॉडी का, तो जो उसका मोशन होगा उसको हम बोलते हैं यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन. मींस मैं यहाँ पे अगर एग्जांपल ले लूँ, आप स्कूटर पे जा रहे हो, आप हर एक 5 मिनट्स में अपनी स्पीड जो 1 किलोमीटर पर आवर से इंक्रीज़ कर रहे हैं, तो जो आपका एक्सेलरेशन होगा वहाँ पे कॉन्स्टेंट होगा. जो आपका मोशन है उसको हम क्या बोलते हैं कि जो मोशन है दैट इज़ द यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन. मीन्स इफ एन ऑब्जेक्ट changes its velocity constantly in equivalent intervals of time, then the acceleration motion is said to be uniformly accelerated motion. उसके बाद है आपके पास non-uniformly accelerated motion में क्या होगा, आपके पास acceleration will be non-constant or variable. मीन्स आप स्कूटर पे जा रहे थे, पहले तो मैंने बोला था कि आप हर एक 5 मिनट्स में आप 1 किलोमीटर पर आवर से अपनी वेलोसिटी बढ़ा रहे हो. अब मैं बोल रही हूँ कि फर्स्ट 1 किलोमीटर पर आवर से वेलोसिटी आपकी इंक्रीज़ की, नेक्स्ट 5 मिनट्स में आपने अपनी 3 किलोमीटर पर आवर इंक्रीज़ कर ली, तो जो एक्सेलरेशन है दैट इज़ नॉट कॉन्स्टेंट. एक्सेलरेशन क्या है, वेरिएबल है, और इस केस में हम आपके मोशन को क्या डिफाइन करेंगे, दैट विल बी नॉन यूनिफॉर्मली एक्सेल रेटेड मोशन. ओके, बट जो हम इस टॉपिक में, इस सिलेबस में हमारे हैं, दैट इज़ द यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन. बेसिकली हमने किस पे कंसंट्रेट करना है, दैट इज़ द यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन. कौन सा, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन. अब हमने नेक्स्ट डिफाइन करना है एवरेज एक्सेलरेशन एंड इंस्टेनियस एक्सेलरेशन. अब तो हम इस टर्म से नोन है, एवरेज क्या क्या मतलब होता है, टोटल चेंज अपॉन टोटल टाइम. तो यहाँ पे जो एवरेज एक्सेलरेशन आएगा आपके पास, दैट विल बी इक्वल टू द चेंज इन वेलोसिटी, टोटल चेंज इन वेलोसिटी अपॉन टोटल टाइम टेकन टू मेक दैट चेंज, दैट इज द एवरेज एक्सेलरेशन. नेक्स्ट इज द इंस्टेनियस एक्सेलरेशन. इंस्टेनियस एक्सेलरेशन के आपके पास कि आपने एक पर्टिकुलर टाइम पे, एक पर्टिकुलर इंस्टेंट पे बोला कि उसकी वेलोसिटी कैसे चेंज हुई, तो उसके लिए हम क्या लेते होते हैं, डेल्टा टी को हम बहुत स्मॉल ले लेंगे. तो यहाँ पे मैं इंस्टेनियस लिखूँगी, लिमिट डेल्टा टी अप्रोचेस टू ज़ीरो डेल्टा वी अपॉन डेल्टा टी, तो यहाँ से वैल्यू आ जाएगी आपके पास डी वी अपॉन डी टी. दिस इज़ द इंस्टेनियस एक्सेलरेशन. अब जो यहाँ पे स्पीड वेलोसिटी हम लेंगे दैट इज़ द इंस्टेनियस, एंड इंस्टेनियस वेलोसिटी को हमने डी एक्स बाई डी टी लिया हुआ है, तो एक्सेलरेशन क्या आ जाएगा, डी बाई डी टी ऑफ डी एक्स बाई डी टी. तो ए विल बी इक्वल टू, इसको ऐसे लिखते हैं मैथमेटिकली, डी टू एक्स बाई डी टी स्क्वायर. इसको बोलते हैं डबल डिफरेंशिएशन ऑफ एक्स विद रिस्पेक्ट टू टाइम टी, इसको हम बोलेंगे डिफरेंशिएशन ऑफ एक्स विद रिस्पेक्ट टू टाइम टी. दीज टॉपिक्स यू विल कवर इन योर मैथमेटिक्स. नाउ इंस्टेनियस एक्सेलरेशन हो गया आपके पास. अब हमने नेक्स्ट देखना है ग्राफ, कौन सा ग्राफ रह गया हमारा, दैट इज द वेलोसिटी टाइम ग्राफ. अब हमने वेलोसिटी टाइम ग्राफ बनाना है और उसके हमने यूजेस फाइंड आउट करने हैं. तो सबसे पहले मैं ड्रॉ कर रही हूँ वेलोसिटी टाइम ग्राफ किसके लिए ड्रॉ करेंगे हम, दैट इज़ फॉर द
यूनिफॉर्म मोशन, ग्राफ फॉर यूनिफॉर्म मोशन। यूनिफॉर्म मोशन मींस उसकी वेलोसिटी क्या है, कांस्टेंट है। जब हम एक्सेलरेशन की बात करें, साथ में मैं एक्सेलरेटेड वर्ड यूज़ करें, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन, नॉन यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन। अगर मैं ओनली यूनिफॉर्म मोशन की बात कर रही हूँ तो मैं वेलोसिटी की बात कर रही हूँ कि वेलोसिटी क्या रहेगी, उसकी कांस्टेंट रहेगी। तो हम टेबल बना लेते हैं एग्जांपल के साथ, टाइम और यहाँ पे हम वेलोसिटी। पहले हम डिस्टेंस लेके चलते थे, डिस्प्लेसमेंट लेके हम चल रहे थे, यहाँ पे हम क्या लेके चलेंगे, दैट विल द वेलोसिटी। नाउ सपोज करो टाइम टी ज़ीरो, 1 सेकेंड, 2 सेकेंड, 3 सेकेंड, 4 सेकेंड, 5 सेकेंड, और जो उसकी वेलोसिटी है वो कैसे चेंज हो रही है। लेट अस सपोज इनिशियली 0 थी, फिर 2 मीटर पर सेकेंड हो गई, फिर 4, फिर 6, फिर 8, फिर 10। आप कोई भी डाटा यहाँ पे ले सकते हो, बट हमने कांस्टेंट अमाउंट में ही चेंज करना है। जो उसकी वेलोसिटी है वो क्या रहनी चाहिए, दैट शुड बी कांस्टेंट। सॉरी बेटा, यहाँ पे एक्स आएगा, एक्स, और हम एक्स टी से थर्ड यहाँ पे एक और टेबल बनाएंगे, इसमें हम वेलोसिटी लिखेंगे। वेलोसिटी फर्स्ट केस में 0 मीटर पर सेकेंड, सेकेंड में कहेगी 2, फिर 2, फिर 2, फिर 2, फिर 2। मीन्स जो स्पीड वेलोसिटी है दैट इज़ कांस्टेंट, जो डिस्प्लेसमेंट है वो इक्वल कवर हो रहा है इन इक्वल इंटरवल्स ऑफ टाइम, एंड वेलोसिटी इज अ कांस्टेंट। तो अगर हम इसका ग्राफ बनाएंगे तो कैसा बनेगा वो ग्राफ, विल बी, अब हमने वेलोसिटी और टाइम के बीच में ग्राफ बनाना है, टाइम वेलोसिटी वर्सेस टाइम। टाइम 0, 1 सेकेंड, 2 सेकेंड, 3, 4, कहाँ तक जा रहे हैं, 5 सेकेंड तक। जो वेलोसिटी है दैट इज ऑलवेज 2 मीटर पर सेकेंड, यहाँ पे भी 2 है, यहाँ पे भी 2 है, ऑल ओवर द जो वेलोसिटी कह रही है आपकी कांस्टेंट है। और ग्राफ कैसा बना है, दैट इज पैरेलल टू द टाइम एक्सिस। मींस अगर आपका यूनिफॉर्म मोशन है, यूनिफॉर्म मोशन मींस अगर आपकी वेलोसिटी कांस्टेंट है, वेलोसिटी कांस्टेंट है, तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ कैसा बनेगा, इट विल बी स्ट्रेट लाइन पैरेलल टू द टाइम एक्सिस। ओके, तो अब हमने देखना है इस वेलोसिटी टाइम ग्राफ का हमारे लिए यूज़ क्या है। तो मैं यहाँ पे वेलोसिटी टाइम ग्राफ ले रही हूँ। लेट अस सपोज जनरली मैं ऐसे ड्रॉ, अब हमें पता चल गया कि शेप कौन सी है इसकी, टाइम एंड वेलोसिटी। अगर हम यूनिफॉर्म वेलोसिटी की बात कर रहे हैं तो ग्राफ कैसा होगा, इट विल बी अ स्ट्रेट लाइन दैट विल बी पैरेलल टू द टाइम एक्सिस। अब मैं इसमें ग्राफ पे दो पॉइंट्स ले रही हूँ, लेट अस सपोज दीज पॉइंट्स आर सी एंड डी। मेरे पास दो पॉइंट्स हैं सी एंड डी, एंड यहाँ से मैंने पैरेलल लाइंस ड्रॉ की है, दोज आर गोइंग टू कट एट द टाइम टी वन एंड टाइम टी टू। और इन पॉइंट्स को मैं नाम दे रही हूँ पॉइंट ई एंड पॉइंट, यहाँ से लिखेंगे पॉइंट ई एंड पॉइंट एफ। ओके, अब मैं यहाँ से जो सी एंड डी कर्व मैंने कंसीडर की है, दोनों पॉइंट्स के बीच में मैं एरिया निकाल लेती हूँ, एरिया अंडर द वी टी ग्राफ। मैं यहाँ से लिख रही हूँ एरिया, चलो मैं ऐसे बोल देती हूँ, यहाँ पे मेरे पास एक रेक्टेंगल बन रही है, दिस वन इज़ द रेक्टेंगल। तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल कौन सी है, सी डी ई एफ। कौन सी, कैसे आता है एरिया आपके पास, दैट विल बी इक्वल टू, इसको क्या आएगा आपके पास, दिस इंटू दिस। आपके पास हम ऐसे लिख सकते हैं सी डी इंटू ई एफ। जो मेरी डायग्राम है थोड़ी स्क्वायर दिख रही है, तो आप इसको रेक्टेंगल मान के चलना है। चलो मैं ऐसे अगर ऐसे ड्रॉ कर लूँ, ऐसे अब रेक्टेंगल दिख रही है ना, तो मैं जो टाइम एक्सिस मैंने नीचे शिफ्ट कर दी थोड़ी सी, तो यहाँ पे पॉइंट आएगा ई, दिस इज़ द पॉइंट एफ, यहाँ पे टी वन टाइम है, तो सॉरी टी टू है, एंड हेयर इज़ द टाइम टी वन। ओके, तो एरिया ऑफ द रेक्टेंगल आ गया सी डी इंटू ई एफ। नाओ सी डी की वैल्यू कितनी है, सी डी, सी डी विल बी इक्वल टू ई एफ, इसको मैं ऐसे भी लिख सकती हूँ, सॉरी सी डी इंटू यहाँ पे आएगा आपके पास डी ई, सी डी इंटू डी ई, सॉरी फॉर द इनकन्वीनियंस। नाउ एरिया ऑफ द रेक्टेंगल सी डी ई एफ, सी डी इंटू डी ई। नाउ सी डी को ई एफ की इक्वल लिख सकते हैं, सी डी इज इक्वल टू ई एफ, एंड जो डी ई है इसको मैं ऐसे रहने देती हूँ डी ई। ये देखो अभी मेरे पास जो ई एफ की वैल्यू कितनी है, ई एफ दिस विल बी इक्वल टू ओ ई माइनस ई एफ, और टी टू माइनस टी वन लिख सकते हैं, टी टू माइनस टी वन मल्टीप्लाई बाय डी ई,
डी ई, यहाँ पे वेलोसिटी अगर हम ले लें कि दिस इज़ द वेलोसिटी वी और ओ पॉइंट पे वेलोसिटी कितनी है जीरो, तो ये कितना आ जाएगा आपके पास, दैट विल बी इक्वल टू वी माइनस जीरो। तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल कितना है, वी इंटू टाइम इंटरवल। और हम अगर वेलोसिटी की डेफिनेशन लिख रहे हैं, वेलोसिटी क्या होता है आपके पास, वेलोसिटी इज इक्वल टू डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, तो डिस्प्लेसमेंट क्या आएगा, वेलोसिटी इंटू टाइम, वी इंटू टाइम। तो यहाँ पे भी मेरे पास क्या आ रहा है, वेलोसिटी इंटू टाइम, तो इसको मैं डिस्प्लेसमेंट लिख सकती हूँ। तो जो एरिया ऑफ रेक्टेंगल है, एरिया ऑफ रेक्टेंगल सी डी ई एफ, दैट इज इक्वल टू डिस्प्लेसमेंट इन टाइम टी वन टू टी टू। ओके, तो ये तो मैंने दो पॉइंट लिए थे। अगर मैं पूरा ग्राफ आपको कोई भी पॉइंट्स ले लूँ, तो मैंने यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट निकालना है, तो उस ग्राफ के अंडर का मैं एरिया फाइंड आउट कर लूँगी, तो वो मेरे पास क्या आएगा, दैट विल बी इक्वल टू डिस्प्लेसमेंट। तो हम जनरली यहाँ से लिख सकते हैं, एरिया अंडर वेलोसिटी टाइम ग्राफ दैट इज इक्वल टू डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट ऑफ अ पार्टिकल इन गिवन ए टाइम इंटरवल, इन गिवन टाइम, जो टाइम हम रीड कर रहे हैं उस टाइम में जो एरिया ऑफ ग्राफ है वो किसके इक्वल आएगा, दैट विल बी इक्वल टू द डिस्प्लेसमेंट कवर्ड बाय ऑब्जेक्ट। ओके, ये था आपका फर्स्ट यूज़ ऑफ वेलोसिटी टाइम ग्राफ। जो फर्स्ट यूज़ किया हमने, क्या निकाला है कि अगर हम एरिया निकाल लेंगे तो एरिया किसके इक्वल आएगा, दैट विल बी इक्वल टू द डिस्प्लेसमेंट कवर्ड बाय एन ऑब्जेक्ट। ओके, अब हम ले रहे हैं, पहले तो हमने क्या लिया था, वेलोसिटी हम कांस्टेंट लेके चले थे, वेलोसिटी वाज कांस्टेंट। अब हम चेंज कर रहे हैं वेलोसिटी को, वेलोसिटी यूनिफॉर्मली चेंज हो सकती है, वेलोसिटी नॉन यूनिफॉर्मली चेंज हो सकती है। अगर यूनिफॉर्मली चेंज होगी तो मोशन कौन सा होगा, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन होगा, जहाँ जैसे हमने यहाँ बोला था। अगर वेलोसिटी नॉन यूनिफॉर्मली चेंज हो रही है तो एक्सेलरेशन क्या होगा, वेरिएबल, एंड मोशन विल बी नॉन यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड। और बेसिकली हमने कौन सा पढ़ना है, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन। तो अब मैं यहाँ पे एक ग्राफ ड्रॉ करूँगी, वेलोसिटी टाइम ग्राफ ही बनाऊँगी बेसिकली, बट वो कौन से मोशन के लिए होगा, वो यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन के लिए होगा। नाउ बीटी ग्राफ फॉर यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन। तो अब मैंने क्या करना है, यहाँ पे वेलोसिटी टाइम ग्राफ ड्रॉ करना है, जिसमें वेलोसिटी क्या कर रही है, वेरी कर रही है टाइम के साथ और कॉन्स्टेंटली इंक्रीज हो रही है। वो ग्राफ कैसे बनेगा, अगर मैं सपोज करके चलूँ कि जो इनिशियल वेलोसिटी है दैट इज़ नॉट जीरो, इट विल बी लाइक दिस, वेलोसिटी टाइम ग्राफ फॉर द यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन। अगर उसकी इनिशियल वेलोसिटी जीरो होगी तो ग्राफ बन जाएगा आपका ऐसा, पासिंग थ्रू द ओरिजिन, मीन्स है इट विल बी अ स्ट्रेट लाइन। अगर इनिशियल वेलोसिटी जीरो है तो वो ओरिजिन से पास होगा, अगर इनिशियल वेलोसिटी नॉन जीरो तो इट विल स्टार्ट फ्रॉम द पॉइंट अदर देन जीरो, बट ग्राफ क्या बनेगी आपके, दोज विल बी अ स्ट्रेट लाइन। ओके, अब हमने इस ग्राफ की क्या देखनी है कि इस ग्राफ की आपके पास इम्पोर्टेंस क्या है, इस ग्राफ से हम क्या फाइंड आउट कर सकते हैं। तो जैसे हमने डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ पे किया था, वैसे ही यहाँ पे मैं दो पॉइंट्स ले रही हूँ, पॉइंट सी एंड डी। और लेट अस सपोज एट पॉइंट सी टाइम इज ए टी वन, एट पॉइंट डी टाइम टी टू, सी पॉइंट पे उस पर वेलोसिटी में वी वन लेके चली, डी पॉइंट पे वेलोसिटी की उसकी वी टू लेके चल रही हूँ। अगर मैं यहाँ से स्लोप निकालूँ, स्लोप ऑफ वी टी ग्राफ, स्लोप ऑफ वी टी ग्राफ दैट विल बी इक्वल टू, स्लोप कैसे होता है, चेंज इन वाई कोऑर्डिनेट अपॉन चेंज इन एक्स कोऑर्डिनेट, दैट विल बी वी टू माइनस वी वन अपॉन टी टू माइनस टी वन, और इसको ऐसे भी लिख सकते हैं डेल्टा वी बाई डेल्टा टी। तो ये क्या आ गया आपके पास, एवरेज एक्सेलरेशन। तो यहाँ पर क्या आ गया आपका, एवरेज एक्सेलरेशन दैट विल बी इक्वल टू स्लोप ऑफ वी टी ग्राफ। वी टी ग्राफ की स्लोप क्या देगी आपको, एवरेज एक्सेलरेशन देगी, और उस ग्राफ के अंदर का एरिया किसके इक्वल होगा, दैट विल बी इक्वल टू डिस्प्लेसमेंट। ओके, ये तो था आपके पास यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन। और साथ में वैसे आपको थॉरली ज़्यादा नहीं पढ़ना, बट थोड़ा हमें पता होना चाहिए कि अगर हमारे पास जो नॉन यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन आ रहा है, नॉन यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन के लिए ग्राफ कैसा होगा,
अब क्या है, वेलोसिटी इंक्रीज हो रही है बट जो इंक्रीमेंट है दैट इज नॉट कॉन्स्टेंट. तो ग्राफ कैसा बनेगा, इट विल बी लाइक दिस, इट विल बी नॉट अ स्ट्रेट लाइन, इट विल बी कर्व्ड लाइन ग्राफ. तो यहाँ पे अगर मैं दो पॉइंट्स लूँ और पॉइंट ए पे बोलूँ मैंने इंसस्टेनियस एक्सेलरेशन निकालना है, अगर मैंने दो पॉइंट्स लिए हैं तो उन पे मैंने अगर एवरेज एक्सेलरेशन निकालना तो मेरा वे सेम ही रहेगा, हम स्लोप निकालेंगे, दो पॉइंट लेंगे, दोनों पॉइंट्स के वाई और एक्स कोऑर्डिनेट नोट करेंगे, दोनों में चेंज फाइंड आउट करके डिवाइड कर देंगे और वहाँ से आपका आ जाएगा एवरेज एक्सेलरेशन. एवरेज एक्सेलरेशन क्या आएगा आपके पास, दैट विल बी इक्वल टू द स्लोप ऑफ द वी टी ग्राफ अगेन. बट अगर हम यहाँ पे इंसस्टेनियस एक्सेलरेशन निकालना चाह रहे हैं पॉइंट ए पे, तो सेम होगा, मैं यहाँ पे कोई पॉइंट सी लूँगी दैट इज़ वेरी क्लोज टू द पॉइंट ए, और अगर हम कॉमन टेंजेंट ड्रॉ करेंगे तो बोथ विल लाई ऑन दिस टेंजेंट, एंड जो टेंजेंट एंगल बना रही है वो क्या बन जाएगी, स्लोप ऑफ टेंजेंट, एंड दैट विल बी इक्वल टू इंसस्टेनियस एक्सेलरेशन. ए इंसस्टेनियस, दैट विल बी इक्वल टू द स्लोप ऑफ टेंजेंट ड्रॉन एट पॉइंट ऑन वी टी ग्राफ. सेम है, बस जिस केस में हम वेलोसिटी निकाल रहे थे उसमें हमारे पास डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ था, जब हम एक्सेलरेशन निकाल रहे हैं वहाँ पे हमारे पास क्या है, वेलोसिटी टाइम ग्राफ है. सो स्टूडेंट्स, दीज आर द सम ग्राफ्स एंड देयर इंपॉर्टेंस. एंड अब नेक्स्ट लेक्चर स्टार्ट करने से पहले, नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करने से पहले हमें ये ग्राफ बनाने आने चाहिए और इनके यूजेस हमें पता होने चाहिए. हमें पता होना चाहिए कि अगर हमें वेलोसिटी टाइम ग्राफ दिया हो तो हम डिस्प्लेसमेंट कैसे निकालेंगे, अगर हमें वेलोसिटी टाइम ग्राफ दिया हुआ है तो हम एक्सेलरेशन कैसे निकाल सकते हैं. तो नेक्स्ट टाइम जब भी आप नेक्स्ट क्लास के लिए अपीयर होंगे तो उससे पहले इन लेक्चर्स को प्लीज़ आप थॉरली रिवाइज करना, so that we can continue the next one and you will understand better. Okay, very good, thank you. Hello bachcho, how are you? In the last lecture we have discussed about the graph, graphical representation of the motion. हमने ग्राफ की इम्पोर्टेंस के बारे में पढ़ा था कि हम ग्राफ क्यों ड्रॉ करते हैं, ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट क्यों है. देन हमने ग्राफ ड्रॉ किए थे बिटवीन द डिफरेंट फिजिकल क्वांटिटीज, लाइक हमने डिस्टेंस टाइम, डिस्प्लेसमेंट टाइम, एक्स टी ग्राफ बनाया था, हमने वेलोसिटी टाइम ग्राफ ड्रॉ किया था. एंड देन वी हैव डिस्कस्ड अबाउट देयर इंपॉर्टेंस कि हम डिस्टेंस टाइम ग्राफ का यूज़ कैसे कर सकते हैं, डिस्टेंस टाइम ग्राफ से हम क्या क्या कैलकुलेट कर सकते हैं, डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ से हम क्या कैलकुलेट कर सकते हैं, वेलोसिटी टाइम ग्राफ से हम क्या कैलकुलेट कर सकते हैं. तो आई एम गोइंग टू कंसीडर दैट ऑल ऑफ यू हैव रिवाइज दैट लेक्चर. नाउ द नेक्स्ट वन इज़ द इक्वेशंस फॉर इक्वेशंस ऑफ मोशन फॉर बाय द ग्राफिकल मेथड. अब हमने कुछ इक्वेशंस क्या करनी है, डराइव करनी है जो हमारे मोशन को रिप्रेजेंट करने में हमारी हेल्प करेंगी. और ये इक्वेशंस होंगी ये सिंपली हम यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन के लिए ही यूज़ करेंगे, एंड हम किस मेथड से करेंगे, बाय ग्राफिकल मेथड. और जो हमने लास्ट लेक्चर में कंप्लीट किया था दैट इज़ वेरी हेल्पफुल टू सॉल्व दीज इक्वेशंस ग्राफिकली. जो फर्स्ट इक्वेशन है दैट इज़ द इक्वेशन फॉर द वेलोसिटी टाइम रिलेशन, means we have to calculate the relation between the velocity and time of an object. Object की velocity के का relation हमने time के साथ find out करना है. Motion कौन सा है, when the object is in the uniformly accelerated motion में है, means उसकी velocity जो है वो change हो रही है, uniformly accelerated motion constantly change हो रही है, और हम ये बोल सकते हैं कि acceleration क्या होगा, उसका constant होगा. तो यहाँ पे मैं मान के चल रही हूँ कि let us suppose at time t is equal to zero, v is equal to u, means उसकी velocity, चलो मैं wording में लिख देती हूँ, time zero पे velocity of object हम कितनी लेके चल रहे हैं, that is u, and at any time t velocity is v. ऐसे भी आप बोल सकते हो फाइनल इनिशियल वेलोसिटी इज़ यू एंड फाइनल वेलोसिटी इज़ वी, जो हम टाइम इंटरवल पढ़ रहे हैं. और ऐसा हमने ग्राफ ड्रॉ किया था, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन का हमने ग्राफ देखा था, दैट इज़ अ स्ट्रेट लाइन. अगर उसकी इनिशियल वेलोसिटी ज़ीरो होगी ऑब्जेक्ट की तो जो ग्राफ है वो ज़ीरो से स्टार्ट होगा. अदरवाइज जैसे हमने यहाँ पे केस डिस्कस किया है कि जो इनिशियल वेलोसिटी है दैट इज़ नॉन ज़ीरो, इनिशियल वेलोसिटी इज़ यू, इनिशियल वेलोसिटी यू है तो ग्राफ क्या होगा, यहाँ से स्टार्ट होगा. आई एम गोइंग टू सपोज दैट दिस पॉइंट इज रिप्रेजेंटिंग यू, ओके, एंड दिस इज द पॉइंट बी. लेट अस सपोज द ए पॉइंट इज रिप्रेजेंटिंग द वेलोसिटी ऑफ द ऑब्जेक्ट यू एट टाइम टी इज इक्वल टू जीरो, अलॉन्ग एक्स एक्सिस हम टाइम लेके चलेंगे, अलॉन्ग वाई एक्सिस हमारे पास क्या है, वेलोसिटी है.
एंड जो पॉइंट बी है दैट इज रिप्रेजेंटिंग द वेलोसिटी ऑफ द ऑब्जेक्ट एट टाइम टी, जो हम वी मान के चले हैं, जो हमने लेट किया है कि टाइम टी पे उसकी वेलोसिटी क्या है, आपके पास वी है। अब हमने इसे इक्वेशन ऑफ मोशन ड्राइव करनी है। इक्वेशन ऑफ मोशन मीन्स हमने वेलोसिटी और टाइम की फॉर्म में एक इक्वेशन फाइंड आउट करनी है। जैसे हम मैथमेटिकली इक्वेशंस बनाते हैं वैसे ही हमने इक्वेशन ड्रॉ करनी है। तो हमने लास्ट लेक्चर्स में सीख लिया है ये कि जो अगर हमारे पास वेलोसिटी टाइम ग्राफ गिवन है, तो अगर हमने यहाँ से एक्सेलरेशन निकालना हो तो हम कैसे निकाल सकते हैं। हमने इंपॉर्टेंस में पढ़ा है कि जो स्लोप ऑफ द वेलोसिटी टाइम ग्राफ है दैट इज़ इक्वल टू द एक्सेलरेशन। तो मैं वही फंडा यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ, एक्सेलरेशन इज इक्वल टू स्लोप ऑफ वी टी ग्राफ, स्लोप ऑफ वी टी ग्राफ। जो वी टी ग्राफ की स्लोप है वो हमारे पास कौन सी फिजिकल क्वांटिटी हमें दे रही है, दैट इज एक्सेलरेशन। तो अब यहाँ पे मैंने एक्सेलरेशन कहाँ से कहाँ तक निकालना है, मैंने जीरो से टी टाइम तक निकालना है, तो वहाँ तक का ग्राफ मेरे पास कौन सा है, ए बी। तो मैं ऐसे लिख सकती हूँ, एक्सेलरेशन ए इज इक्वल टू स्लोप ऑफ लाइन ए बी, ए बी लाइन की जो स्लोप है दैट इज इक्वल टू एक्सेलरेशन। और स्लोप का फॉर्मूला हम सबको पता है, स्लोप क्या होती है, आपके पास चेंज इन वाई कोऑर्डिनेट अपॉन चेंज इन एक्स कोऑर्डिनेट। ओके, तो यहाँ पे मैं ए लिखूँगी तो स्लोप मेरे पास कौन सी आ गई, चेंज इन वाई कोऑर्डिनेट। वाई कोऑर्डिनेट फाइनल कौन सा है, वी। इनिशियल कौन सा हमारे पास, यू है। तो मैं क्या लिखूँगी यहाँ से, वी माइनस यू फाइनल माइनस इनिशियल अपॉन एक्स कोऑर्डिनेट फाइनल माइनस इनिशियल। फाइनल कोऑर्डिनेट कितना है आपके पास, टी है, इनिशियल क्या आपके पास, जीरो है। तो ए विल बी इक्वल टू वी माइनस यू बाई टी, दिस इम्प्लाइज वी माइनस यू इज इक्वल टू ए टी और वी इज इक्वल टू यू प्लस ए टी। दिस इज द फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन फॉर द यूनिफॉर्मली एक्सेलेरेटेड मोशन, और इट इज़ द इक्वेशन दैट इज रिप्रेजेंटिंग द रिलेशन बिटवीन द वेलोसिटी एंड टाइम। और हम इसको ऐसे भी बोल सकते हैं कि ये इक्वेशन हमें क्या दे रही है, दिस इक्वेशन इज गिविंग अस द वैल्यू ऑफ द वेलोसिटी आफ्टर टाइम टी। मीन्स कोई भी ऑब्जेक्ट है टी टाइम के लिए वो ट्रेवल हो रहा है, मूव हो रहा है, तो टी टाइम के बाद उसकी वेलोसिटी कितनी होगी हम इस इक्वेशन से निकाल सकते हैं। तो इसको हम फर्स्ट इक्वेशन भी बोल देते हैं, इट इज़ ऑल्सो कॉल्ड द फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन। क्लियर। नेक्स्ट इज द सेकेंड इक्वेशन हमने ड्राइव करनी है। सेकेंड इक्वेशन को हम नाम देते हैं दैट इज द पोजीशन टाइम और द इक्वेशन फॉर द पोजीशन टाइम रिलेशन, इक्वेशन फॉर पोजीशन टाइम रिलेशन। लास्ट इक्वेशन हमने वेलोसिटी एंड टाइम के बीच में रिलेशन डिस्कस किया है, निकाला है। अब हमने पोजीशन और टाइम के बीच में रिलेशन निकालना है, और आप ऐसे भी बोल सकते हो हमने डिस्प्लेसमेंट निकालना है आफ्टर टाइम टी। तो मैं यही ग्राफ कंसीडर करके चलूंगी, मैं तीन इक्वेशन ट्राइव करूंगी, तीनों इक्वेशन में मैं ग्राफ क्या रखूंगी, अपना सेम रखूंगी। तो अब मैंने ये देखना है कि पहले तो मैंने वेलोसिटी निकालनी थी तो मैं एक्सेलरेशन से चली थी, अब मैंने क्या निकालना है, डिस्प्लेसमेंट निकालना है। तो मेरे पास वेलोसिटी टाइम ग्राफ गिवन है, तो हमको पता है कि डिस्प्लेसमेंट किसके इक्वल होता है, वेलोसिटी टाइम ग्राफ के अंडर जितना एरिया आ रहा है दैट इज़ इक्वल टू द डिस्प्लेसमेंट। मीन्स जो मैं शेडेड पोर्शन यहाँ पे शो कर रही हूँ ये क्या है आपके पास, इट इज़ रिप्रेजेंटिंग द डिस्प्लेसमेंट। तो यहाँ से मैं लिख रही हूँ द डिस्प्लेसमेंट is equal to the area under VT graph. VT graph के अंदर जितना area आ रहा है वो किसके equal होगा, that will be equal to the displacement. तो यहाँ पर ये देखो मेरे पास कौन सी diagram बन रही है। अब मैं इसको क्या करूँगी, ए बी मैंने यहाँ पर point नाम दिया है, let us suppose मैं यहाँ पर कोई भी point नाम दे देती हूँ इसको ए बी, इसको नाम दे रहा हूँ पॉइंट सी, और यहाँ पे ये पॉइंट ओ है। तो ये मेरे पास कौन सी ज्योमेट्रिकल फिगर बन रही है, दैट इज़ द ट्रपीजियम, ट्रपीजियम बन रहा है मेरे पास। तो अगर मैं इस ट्रपीजियम का एरिया निकाल लूँगी, कौन सा ट्रपीजियम है, ओ ए बी सी, अगर मैं इस ट्रपीजियम का एरिया फाइंड आउट कर लूँगी तो वो किसके इक्वल होगा, दैट विल बी इक्वल टू द डिस्प्लेसमेंट। तो मैं यहाँ से लिख रही हूँ डिस्प्लेसमेंट इज इक्वल टू एस, डिस्प्लेसमेंट को हम ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं, डिस्प्लेसमेंट इज इक्वल टू द एरिया of trapezium, कौन सा है, क्या नाम दिया हमने, दैट इज ओ ए बी सी, ओ ए
BC। और सबको पता है कि जो एरिया ऑफ ट्रेपीजियम का फार्मूला क्या होता है, दैट इज़ वन बाई टू टाइम्स द सम ऑफ द पैरेलल साइड्स, सम ऑफ पैरेलल साइड्स मल्टीप्लाई बाय द एल्टीट्यूड। और आप ऐसे भी बोल सकते हो मल्टीप्लाई बाय द परपेंडिकुलर डिस्टेंस बिटवीन दीज टू लाइन्स। अगर इसको और शॉर्ट में लिखोगे तो ये क्या होता है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस बिटवीन पैरेलल लाइन्स। दो साइड्स हमारे पास कौन ट्रेपीजियम की पैरेलल होती हैं और उनके बीच में एक परपेंडिकुलर डिस्टेंस एग्जिस्ट हो रहा है, दिस मच। अब हमने ये निकालना है और दोनों पैरेलल साइड की लेंथ फाइंड आउट करनी है। पैरेलल साइड को लेंथ को क्या करना है, हमने ऐड अप करना है। जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है इसको मैं नाम दे रही हूँ डी पॉइंट, ए डी पॉइंट को मैं उनके साथ मल्टीप्लाई कर दूंगी और 1/2 से साथ में मल्टीप्लाई करूंगी, 2 से डिवाइड कर दूंगी अकॉर्डिंग टू द फॉर्मूला। नाउ अब अगर मैं इसको लिखूंगी एस इज इक्वल टू 1/2, जो सम ऑफ पैरेलल साइड क्या होगी आपके पास, ओ ए प्लस बी सी एंड परपेंडिकुलर डिस्टेंस कौन सा बन रहा है, दैट इज ए डी। सम ऑफ 1/2 टाइम्स सम ऑफ द पैरेलल साइड्स मल्टीप्लाई बाय ए डी। अब ये देखो ओ ए की वैल्यू हमारे पास कितनी है, ओ ए इज इक्वल टू यू के इक्वल आ रही है ग्राफिकली, हम ये देख रहे हैं यहाँ से यहाँ तक कितनी वैल्यू है लॉन्ग वाई एक्सिस, दैट इज ए सॉरी यू, एंड जो बी सी की वैल्यू है दैट विल बी इक्वल टू वी। तो मैं यहाँ पे पुट कर रही हूँ वैल्यूज, एस इज इक्वल टू 1/2 यू प्लस वी मल्टीप्लाई बाय, सो वट इज़ द वैल्यू ऑफ ए डी, ये वैल्यू हमने निकालनी है। ए डी किसके इक्वल आपके पास, दैट विल बी इक्वल टू ओ सी, जितनी ओ सी उतनी आपके पास क्या आ रही है, ओ डी आ रही है। और डी पॉइंट के कॉरस्पॉन्डिंग सी है और ओ पॉइंट के कॉरस्पॉन्डिंग आपके पास पॉइंट हो, क्योंकि एक्स एक्सिस के अलॉन्ग तो डिस्टेंस दोनों जो लाइन्स के ऊपर क्या है सेम ही कट हो रहा है ना, तो यहाँ से हम क्या निकालेंगे, ओ डी विल बी इक्वल टू टी माइनस जीरो, ए डी सॉरी दैट विल बी टी माइनस जीरो। एस इज इक्वल टू 1/2 टाइम्स टी वी प्लस यू, इसको मैं नाम दे रही हूँ इक्वेशन नंबर 1। अब हमने जो फर्स्ट इक्वेशन ड्राइव की है मैं उसी इक्वेशन का यूज़ करूँगी, फ्रॉम फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन क्या है आपके पास रिलेशन, वी इज इक्वल टू यू प्लस ए टी। तो वी की मैं ये वैल्यू यहाँ पे पुट कर रही हूँ, एस इज इक्वल टू 1/2 टी यू प्लस ए टी प्लस यू। एस इज इक्वल टू 1/2 टाइम्स टी यू प्लस यू टू यू प्लस ए टी। देन एस विल बी इक्वल टू, मल्टीप्लाई कर लो 1/2 टी को इनसाइड, दैट विल बी इक्वल टू 1/2 टी इंटू टू यू प्लस 1/2 टी इंटू ए टी। फ्रॉम हेयर एस इज इक्वल टू टू गोज विथ टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर, दिस इज आर सेकेंड इक्वेशन ऑफ मोशन, इक्वेशन ऑफ मोशन। नाउ नेक्स्ट इज द थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन, थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन और द इक्वेशन एक्सप्रेसिंग रिलेशन बिटवीन, किन किन के बीच में रिलेशन एक्सप्रेस करेगी अभी ये, वेलोसिटी एंड पोजीशन और वेलोसिटी एंड डिस्प्लेसमेंट। अब हमने वेलोसिटी एंड डिस्प्लेसमेंट के बीच में रिलेशन निकालना है, दैट विल बी द थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन। नाउ इसको ड्राइव करने के लिए मैं फिर यहीं से स्टार्ट करूँगी कि डिस्प्लेसमेंट एस इज इक्वल टू एरिया अंडर वी टी ग्राफ, जो ग्राफ है हम तीनों इक्वेशन में सेम ही लेके चल रहे हैं, अगेन दैट विल बी इक्वल टू द एरिया ऑफ ट्रेपीजियम, एरिया ऑफ ट्रेपीजियम दैट इज द ओ ए बी सी, ओ ए बी सी एरिया ऑफ ट्रेपीजियम ओ ए बी सी। नाउ एस विल बी इक्वल टू द 1/2 टाइम्स सम ऑफ पैरेलल साइड्स मल्टीप्लाई बाय परपेंडिकुलर डिस्टेंस बिटवीन देम, इन साइड के बीच में जो आपके पास परपेंडिकुलर डिस्टेंस एग्जिस्ट हो रहा है। एस विल बी इक्वल टू 1/2 सेम चलेगा ओ ए प्लस बी सी
इंटू ए डी, जैसे मैंने लास्ट में निकाला था, ये देखो ए यू बी सी वी एंड ये ए डी क्या है आपके पास टी, 1/2 यू प्लस वी इंटू टी। अब मैं नाम दे रही हूँ इक्वेशन नंबर 1। अब जो चेंज आएगा यहाँ इसके बाद आएगा आपके पास। अब मैं क्या कर रही हूँ, इस ग्राफ की स्लोप निकाल रही हूँ। स्लोप किसके इक्वल होती है, स्लोप इज इक्वल टू एक्सेलरेशन। तो स्लोप क्या आएगी यहाँ पे आपके पास, दैट विल बी इक्वल टू वी माइनस यू अपॉन टी माइनस 0 इज इक्वल टू ए। और यहाँ से टी क्या आ जाएगा आपके पास, वी माइनस यू अपॉन ए। अब ये टी की वैल्यू फ्रॉम इक्वेशन नंबर 2 वी विल पुट इन इक्वेशन नंबर 1। सो एस विल बी इक्वल टू 1/2, इसको मैं ऐसे लिख सकती हूँ यू प्लस वी इंटू वी माइनस यू बाई ए, या क्या आ जाएगा आपके पास 1/2 ए। इसको मैं ऐसे लिख सकते हैं वी प्लस यू इंटू वी माइनस यू एस, 2a को क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, 2as इज इक्वल टू ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी, क्या आएगा आपके पास वी स्क्वेयर माइनस यू स्क्वेयर। दिस इज द रिक्वायर्ड इक्वेशन। तो इसके साथ हमारी तीनों इक्वेशंस क्या हो गई हैं, कंप्लीट हो गई हैं, 3 इक्वेशंस ऑफ मोशन। नेक्स्ट इज यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। अब तक तो हम स्ट्रेट लाइन मोशन की बात कर रहे थे, नाउ वी विल डिस्कस अबाउट यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। मीन्स अ पार्टिकल किस में मूव कर रहा है, दैट इज मूविंग इन द सर्कल, सर्कुलर पाथ में वो क्या है मूव हो रहा है, और सर्कुलर पाथ में मूव हो रहा है और उसकी स्पीड क्या रख रहे हैं हम, कॉन्स्टेंट है। When particle moves in circular path with constant speed, its motion is called uniform सर्कुलर मोशन। ओके, जो आपके पास यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन क्या होगा, मेरा क्वेश्चन है कि जो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन है वो एक्सेलरेटेड होगा कि नॉन एक्सेलरेटेड होगा। क्वेश्चन इज यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन इज एक्सेलरेटेड और नॉन एक्सेलरेटेड। तो आंसर क्या आएगा इसका, एक्सेलरेटेड। व्हाई? बिकॉज मैंने आपको ये तो बोल दिया कि जो उसकी स्पीड है दैट इज़ कांस्टेंट, बट जो डायरेक्शन है पार्टिकल की वो तो कंटिन्यूसली क्या हो रही है, चेंज हो रही है। इफ़ द डायरेक्शन इज गोइंग टू चेंज देन द वेलोसिटी इज गोइंग टू चेंज। वेलोसिटी वेरिएबल होगी तो एक्सेलरेशन भी क्या होगा इसका, वेरी होगा। तो दैट्स व्हाई इट इज़ नोन एज द यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन। हम इसको ऐसे भी बोल देते हैं कि जो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन होगा दैट विल बी एक्सेलरेटेड मोशन। अगर हम यहाँ पे रेडियस निकालेंगे, एक पार्टिकल है वो सर्कुलर पाथ में मूव हो रहा है, तो लेट अस सपोज आर इज़ द रेडियस ऑफ द सर्कल एंड टी इज़ द टाइम पीरियड। टाइम पीरियड मीन्स उसने टी टाइम में अपना एक सर्कुलर पाथ क्या है, कवर किया है। देन द वेलोसिटी विल बी इक्वल टू और द स्पीड विल बी इक्वल टू डिस्टेंस अपॉन टाइम। टाइम कितना ले रहे हैं हम, टी। तो टी टाइम में कितना डिस्टेंस कवर करेगा अपना, एक पूरा कंप्लीट सर्कल, कंप्लीट पाथ उसने कवर किया, दैट विल बी इक्वल टू सर्कमफ्रेंस ऑफ सर्कल 2πr अपॉन टी। दिस इज द फॉर्मूला फॉर द वेलोसिटी और द स्पीड ऑफ सर्कल। ओके, तो अब ये देखो एग्जांपल्स क्या हैं आपके पास यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन की, एग्जांपल यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन की, एंड सैटेलाइट रिवॉल्विंग अराउंड अर्थ, साइक्लिस्ट
सेकेंड आप ये भी ले सकते हो कि कोई साइकिलिस्ट है दैट इज़ ट्रेवलिंग इन द सर्कुलर पाथ विद कॉन्स्टेंट स्पीड. अगर उसकी स्पीड क्या है कॉन्स्टेंट है और सर्कुलर पाथ में वो मूव हो रहा है तो उसका मोशन आप कौन सा बोलते हैं, दैट इज़ द यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन. तो यहाँ पे हम यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन की बात कर रहे थे. कोई भी ऑब्जेक्ट सर्कुलर मोशन में होता है, जब मोशन में होता है तो उसके ऊपर कोई ना कोई फोर्स लगता है. जनरली आपने ये देखा हुआ है कि फोर्स लगता है तो उसको मीन्स हम एक पर्टिकुलर फिजिकल क्वांटिटी अप्लाई करते हैं तो ऑब्जेक्ट क्या मूव होता है, तो उस फिजिकल क्वांटिटी को हम नाम देते हैं फोर्स. अब यहाँ पे भी कोई ना कोई फोर्स लगेगा जो इस पार्टिकल को सर्कल पे मूव होने के लिए कंपेल कर रहा है, तो उस फोर्स को हम स्पेसिफाइड नाम दे रहे हैं, दैट इज़ कॉल्ड द सेंट्रीपिटल फोर्स. ये सबको पता होना चाहिए सेंट्रीपिटल फोर्स कौन सा होता है. सेंट्रीपिटल फोर्स इज अ दैट फोर्स दैट कंपेल एन ऑब्जेक्ट टू मूव इन द सर्कुलर पाथ. और हम ऐसे बोल सकते हैं कि वो फोर्स जिसके विद रिस्पेक्ट टू विच अ पार्टिकल इज मूविंग इन द सर्कुलर पाथ, जिस फोर्स की वजह से कोई भी पार्टिकल सर्कुलर पाथ में मूव हो रहा है उसको हम कौन सा फोर्स बोलते हैं, दैट इज़ कॉल्ड द सेंट्रीपिटल फोर्स. और जो सेंट्रीपिटल फोर्स की डायरेक्शन होती है दैट इज़ टूवर्ड द सेंटर. सेंट्रीपिटल फोर्स इज एक्टिंग टूवर्ड द सेंटर ऑफ द सर्कल. ओके बेटा क्लियर. सो दिस इज ऑल अबाउट द मोशन. मोशन हमने पढ़ लिया, मोशन इन स्ट्रेट लाइन पढ़ लिया, मोशन इन सर्कुलर पाथ पढ़ लिया. तो विद दिस वी हैव कंप्लीटेड आवर चैप्टर. ओके नाउ रिवाइज इट एंड इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम देन यू कैन डिस्कस विद मी. ओके बेटा थैंक यू. हेलो बच्चों, इन द लास्ट लेक्चर वी हैव डन विद आवर इक्वेशंस ऑफ मोशन. नाउ नेक्स्ट आर द सम न्यूमेरिकल्स बेस्ड ऑन द इक्वेशंस ऑफ मोशन. जो फर्स्ट न्यूमेरिकल है वो क्या है, हमें एक बस गिवन है, बस एक्सेलरेट्स यूनिफॉर्मली फ्रॉम 18 किलोमीटर पर आवर टू 36 किलोमीटर पर आवर इन 10 सेकेंड्स, कैलकुलेट है एक्सेलरेशन. अब हमें क्या दिया हुआ है, फाइनल वेलोसिटी इज गिवन, इनिशियल वेलोसिटी इज गिवन एंड वी हैव टू कैलकुलेट द एक्सेलरेशन. कितने टाइम में, 10 सेकेंड में हमने इस टाइम एक्सेलरेशन को फाइंड आउट करना है. जो हमारे पास इनिशियल वेलोसिटी है वो कितनी दी हुई है, दैट इज़ 18 किलोमीटर पर आवर, उसको मैंने मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट कर लिया बाय मल्टीप्लाई बाय द 5/18. तो ये कितनी आ गई, 5 मीटर पर सेकेंड. अब जो फाइनल वेलोसिटी है वो कितनी है, 36 किलोमीटर पर आवर, इसको भी हम चेंज कर लेते हैं, 36 × 5/18, ये क्या आ जाएगा आपके पास, 10 मीटर पर सेकेंड. तो अब मैंने एक्सेलरेशन निकालना है, मैं फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन लगा सकती हूँ, v इज इक्वल टू यू प्लस 80. फाइनल वेलोसिटी कितनी है आपके पास, 10, इनिशियल u, ए हमने फाइंड करना है, t हमारे पास कितना दिया हुआ है, दैट इज़ द 10 सेकेंड. तो यहाँ से a की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपके पास, सॉरी a v आएगी आपके पास 5, दिस वन इज़ द 5. तो यहाँ से a की वैल्यू कितनी आएगी, दैट विल बी इक्वल टू 1/2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर. ओके द नेक्स्ट वन इज द कार इज मूविंग विद द स्पीड 18 किलोमीटर पर आवर एंड इट कम टू रेस्ट इन 3 सेकेंड्स ऑन एप्लीकेशन ऑफ द ब्रेक्स फाइंड इट्स एप्लीकेशन. अब हमें क्या दिया हुआ है, जो उसकी इनिशियल स्पीड दी हुई है, मीन्स यू क्या है उसकी, 18 किलोमीटर पर आवर इनिशियल स्पीड है, 18 × 5/18, मैं इसको मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट कर लेती हूँ. फाइनली वो रेस्ट पे आ रही है तो फाइनल वेलोसिटी कितनी होगी उसकी, दैट विल बी इक्वल टू 0. तो अब मैंने क्या निकालना है, उसका एक्सेलरेशन निकालना है, टाइम कितना दिया हुआ है, 3 सेकेंड्स. वी विल फाइंड अ डी एक्सेलरेशन. डी एक्सेलरेशन मीन्स आएगा तो एक्सेलरेशन ही, बट क्या होगी इसकी डायरेक्शन नेगेटिव आएगी, आंसर क्या आएगा, नेगेटिव में आएगा. वी इज इक्वल टू 0, इक्वेशन हम अप्लाई करेंगे, वी इज इक्वल टू यू प्लस 80, वी की वैल्यू 0 दी हुई है, यू हमारे पास कितनी है, 5 है, ए हमने फाइंड करना है, टी इज 3. तो यहाँ से ए 3a कितना आ गया, -5, और a की वैल्यू क्या आ गई आपके पास, दैट इज़ -5/3 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर. नेगेटिव वैल्यू आ रही है तो इसको हम क्या बोलते हैं, दैट इज़ द डी एक्सेलरेशन. ओके द नेक्स्ट इज अ मोटरसाइकिल स्टार्ट्स फ्रॉम द रेस्ट एंड यूनिफॉर्मली एक्सेलरेट एट 1 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, फाइंड द डिस्टेंस इट ट्रेवल्ड इन द 3rd सेकेंड. अब हमें क्या दिया हुआ है कि मोटरसाइकिल क्या है, रेस्ट से स्टार्ट हो रहा है और जो आपके पास यूनिफॉर्मली एक्सेलरेट हो रहा है एट अ ए इज इक्वल टू 1 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, मीन्स हमें इनिशियल वेलोसिटी गिवन है, यू की वैल्यू वैल्यू गिवन है, ए की वैल्यू हमें क्या दी हुई है, दैट इज इक्वल टू 1 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर. अब हमको 3rd सेकेंड में डिस्टेंस फाइंड आउट करना है, मीन्स लेट अस सपोज पॉइंट ओ से मोटरसाइकिल चल रहा है, ये मैं 1 सेकेंड लिख रही हूँ, ये मैं 2 सेकेंड्स लिख रही हूँ, ये मैं 3rd सेकेंड लिख रही हूँ. तो मेरे को अब
थ्री थर्ड सेकंड में डिस्टेंस कवर किया वो मैंने फाइंड करना है। थर्ड सेकंड में मैं ऐसे निकाल सकती हूँ कि द डिस्टेंस कवर्ड इन द टू सेकंड्स माइनस द डिस्टेंस कवर्ड इन द थ्री सेकंड्स, तो ये आ जाएगा मेरे पास। तो मेरे पास आएगा एस थर्ड दैट विल बी इक्वल टू एस थ्री सेकंड्स एस थ्री माइनस एस टू, मीन्स तीन सेकेंड्स में कितना डिस्टेंस कवर किया माइनस जितना डिस्टेंस उसने टू सेकेंड्स में कवर किया। तो मैं यहाँ पे फॉर्मूला लगाऊंगी एस इज इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर। अब मैं एस टू निकालूंगी तो एस टू मेरे पास कितना आ जाएगा द डिस्टेंस कवर्ड इन द टू सेकेंड्स, इनिशियल वेलोसिटी कितनी दी हुई है जीरो, एस टू विल बी इक्वल टू जीरो इंटू टू सेकेंड्स प्लस हाफ ए कितना गिवन है हमें ए इज इक्वल टू वन वन टी स्क्वायर मेरे पास कितना है फोर, टू का स्क्वायर मैंने कर दिया दैट इज़ फोर। तो एस टू कितना आ गया यहाँ पे हमारे पास टू मीटर, एस टू की वैल्यू हमारे पास कितनी है दैट इज़ टू मीटर। अब सिमिलरली मैं एस थ्री निकाल सकती हूँ डिस्टेंस ट्रेवल्ड इन द फर्स्ट थ्री सेकेंड्स, एस थ्री विल बी इक्वल टू यू जीरो, टाइम मेरे पास अब कितना है थ्री सेकेंड्स है प्लस हाफ ए एज इट इज वन है हमें गिवन, और टी स्क्वायर कितना हो जाएगा मेरे पास नाइन। तो यहाँ से मेरे पास आंसर है एस थ्री कितना आ गया दैट विल बी इक्वल टू नाइन बाई टू और द 4.5 मीटर्स। और मेरे को क्वेश्चन में क्या निकालना था, मेरे को थर्ड सेकंड में जो डिस्टेंस ट्रेवल्ड है वो फाइंड करना है। तो एस थर्ड हम कितना लिख रहे हैं दैट इज एस थ्री माइनस एस टू, सो एस थर्ड इज इक्वल टू एस थ्री इज द 4.5 माइनस एस टू इज द 2, तो एस थर्ड आपके पास कितना आ जाएगा दैट इज 2.5 मीटर। द नेक्स्ट वन इज द नेम द मोशन इन विच द ऑब्जेक्ट डज नॉट चेंज इट्स स्पीड बट्स इट्स डायरेक्शन मोशन चेंजेस कॉन्टिन्यूसली, डायरेक्शन ऑफ मोशन चेंजेस कॉन्टिन्यूसली, कैलकुलेट द वेलोसिटी ऑफ द टिप ऑफ द सेकेंड हैंड ऑफ लेंथ 1.5 सेंटीमीटर ऑफ वॉच। अब हमें क्वेश्चन में दो एक ही न्यूमेरिकल में दो क्वेश्चन दिए, पहले तो ये फर्स्ट स्टेटमेंट है नेम द मोशन इन विच द ऑब्जेक्ट डज नॉट चेंज इट्स स्पीड, हमने ऑलरेडी किया है कि वो मोशन जिसमें उसकी स्पीड नहीं चेंज होती बट मोशन डायरेक्शन कॉन्टिन्यूसली चेंज होती है, तो हम उसको नाम देते हैं यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन। कौन सा मोशन बोलते हैं हम दैट इज कॉल्ड द यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन, और सर्कुलर मोशन भी आप बोल सकते हो, सर्कुलर मोशन, सर्कुलर मोशन ही है, सर्कल में मूव होता है पार्टिकल जिसकी स्पीड हम क्या लेते हैं कांस्टेंट लेके चलते हैं बट डायरेक्शन क्या चल रही है उसकी दैट इज कांस्टेंट। यूनिफॉर्मली सर्कुलर मोशन, यूनिफॉर्मली एक्सेलेटेड सर्कुलर मोशन ऐसे भी बोल सकते हो। फर्स्ट आंसर आ गया। सेकेंड पार्ट में अब हमें क्या दिया हुआ है वट इज़ गिवन, अब हमें क्लॉक की सेकेंड हैंड दी हुई है मीन्स जो मिनट वाली है नीडल है हमें वो दी हुई है, मिनट वाली नीडल ऐसे होती है आपके पास, मिनट वाली नीडल की वेलोसिटी दी हुई है दैट इज़ द हमने उसकी वेलोसिटी निकालनी है जिसकी लेंथ हमें किया दी हुई है दैट इज़ द 1.5 सेंटीमीटर्स, मीन्स लेंथ है तो उसका रेडियस गिवन है हमें सर्कल का, तो रेडियस कितना दिया है दैट इज़ 1.5 सेंटीमीटर, सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट कर लेंगे 1.5 इंटू 10 पावर माइनस 2 मीटर आर हो गया आपके पास। अब मैंने क्या निकालना है यहाँ पे टाइम कितना ले रही है वो एक सर्कल कंप्लीट करने के लिए कितना टाइम लेगी दैट विल बी इक्वल टू वन मिनट लिख सकते हो, वन मिनट और सेकंड्स में कितने आएंगे ये 60 सेकंड्स। तो अब मैं फॉर्मूला लगाऊंगी जो हमने ऑलरेडी किया था लास्ट लेक्चर में, वेलोसिटी इज इक्वल टू 2πr/t, जो स्पीड और वेलोसिटी है दैट इज इक्वल टू सर्कमफ्रेंस ऑफ द सर्कल डिवाइडेड बाय टाइम t। अब हमने क्या निकालना है यहाँ पे, वेलोसिटी हमने फाइंड करनी है, टाइम हमें गिवन है, r हमें पता है तो वैल्यूज पुट कर लेंगे 2 इंटू पाई इंटू r, r हमें कितना दिया है दैट इज 1.5 इंटू 10 पावर माइनस 2 और टाइम कितना है दैट इज द 60 सेकेंड, जो इसका आंसर आएगा दैट विल बी इक्वल टू 1.57 इंटू 10 पावर माइनस 3 मीटर पर सेकेंड। कैलकुलेशंस आप कर लेना, दिस विल बी आंसर। तो आप जैसे ही आगे बढ़ोगे तो आपको ऐसे क्वेश्चंस मिलेंगे, उनको ट्राई करना है, अगर कोई प्रॉब्लम आएगी तो यू कैन डिस्कस विद मी। ओके बेटा, थैंक यू वेरी मच।